أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. جن مسائل کو لیا تھا ان کو تھوڑا سا ریوائز کر لیتے ہیں. ہم نے لیا تھا کہ اس موحد کا کیا حکم ہے جو کبیرہ گناہوں پر اصرار کرتا ہوا مر گیا. یعنی آدمی توحید پرست ہے لیکن کبیرہ گناہوں پر اصرار کرتا ہوا, اصرار سے مراد یعنی کبیرہ گناہ کرتے ہوئے مر گیا, توبہ نہ کی اس نے, تو ایسے شخص کا کیا حکم ہے؟ اس میں قرآن کریم کی آیتیں دی گئی ہیں جس میں اس بات کا بیان ہے کہ انسان نے جو کچھ کیا ہے قیامت کے دن ہر چیز اس کو پیش کی جائے گی اور ہر چیز کا اس کا حساب ہوگا. تو اس میں مؤلف نے کبیرہ گناہ کرنے والوں کی تین کیٹیگری بیان کی ہیں. یہ تین طرح کے لوگ ہیں, ایک وہ جن کے گناہ کم اور نیکیاں زیادہ ہوں گی, تو یہ لوگ جو ہیں سیدھے جنت میں جائیں گے, ان کے لیے کوئی عذاب نہیں. اور دوسرے وہ لوگ کہ جن کے نیکیاں اور گناہ برابر ہوئے, تو ان کے بارے میں کیا ہے؟ یہ اصحاب الاعراف ہوں گے کہ جن کو کچھ عرصہ تک روکا جائے گا جنت اور جہنم کے درمیان, اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں داخل کرے گا. اور تیسرے وہ لوگ جن کے گناہ زیادہ اور نیکیاں کم ہوں گی, تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو مؤلف نے تو یہاں پر جو لکھا ہے وہ یہ کہ ان کا جہنم میں جانا لکھا ہوا ہے, لیکن جو صحیح ہے وہ یہ ہے کہ اگر شرک کفر نہیں ہے تو ان کا جہنم میں جانا ضروری نہیں ہے براہ راست, بلکہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے چاہے تو ان کو معاف کر سکتا ہے, اور اپنے عدل کے تقاضوں سے چاہے تو ان کو جہنم میں بھیج دے. اور پھر جہنم میں جانے کے بعد ان کی سزا کیا ہوگی؟ ان کی سزا ان کے گناہوں کے مطابق ہوگی. جس قدر ان کے گناہ ہوں گے کبیرہ, اسی قدر ان کی سزا ہوگی, مقدار کے لحاظ سے بھی اور مدت کے اعتبار سے بھی. مقدار کے لحاظ سے مانا کہ کس قدر ان کو شدید عذاب ہوگا, اور مدت کے معنی کہ کتنی دیر وہ جہنم میں ٹھہریں گے. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نبیوں کی, رسولوں, فرشتوں کی, نیک بندوں کی سفارشوں سے اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے نکالے گا. اور آخر میں وہ شخص بھی کہ جس کے دل میں ذرہ بھر بھی ایمان تھا, اس کو بھی جہنم سے نکال لیا جائے گا. تو یہ ہیں جو تین طرح کے لوگ جن کو, جو کبیرہ گناہ کرتے مر گیا اور توبہ نہ کی. ہاں, جس نے توبہ کر لی سچے دل سے کہ وہ توبہ جو اللہ کے ہاں قبول ہو جائے, تو اس کا وہ گناہ معاف ہو گیا. اس کے بعد اگلے صفحے پر کہتے ہیں کہ شرعی حدود جس پر قائم ہوتی ہیں, تو کیا یہ حدود اس کے لیے کفارہ ہیں, یعنی اس سے اس کا گناہ معاف ہو جاتا ہے؟ تو اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان حدیث پیش کی گئی ہے کہ جس نے ان شرطوں کو پورا کیا, یعنی آپ جو لوگوں سے بیعت لیتے تھے اور اسلام میں, اسلام پر چلنے کے لیے جو شرطیں تھیں, فرماتے کہ جو اس کو پورا کرتا ہے تو اس کا اجر اللہ پر, اور جس نے کوئی اللہ تعالیٰ کی ان حدوں کو توڑا, کبیرہ گناہ کیے, تو پھر اور دنیا میں اس کو اس کی سزا مل گئی, تو یہ اس کے لیے کفارہ ہے. تو ہم نے ذکر کیا تھا کہ بعض اوقات ایسی چیزیں ہوتی ہیں, ایسے گناہ ہوتے ہیں کہ جس میں اللہ تعالیٰ کا بھی حق ہے, بندے کا بھی حق ہے, اور بندے کا بھی ایک نہیں بلکہ کئی طرح کے لوگوں کا حق ہوتا ہے. تو کیا ہر چیز معاف ہو جاتی ہے صرف حد لگنے سے ہی؟ تو اس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حق تو حد قائم ہونے سے معاف ہو گیا, اور بعض اوقات جس بندے کا براہ راست حق ہے وہ بھی معاف ہو جاتا ہے, لیکن بعض اوقات سے اور طرح کے لوگ بھی ہوتے ہیں جس کا ان میں حق ہوتا ہے, تو اگر وہ سچے دل سے, ان کے اس میں ہم بتایا تھا کہ صرف حد لگنا ہی کافی نہیں بلکہ اس کے ساتھ اس کو توبہ بھی کرنا چاہیے تاکہ اس کے اس طرح کی چیزیں بھی معاف ہو جائیں. اس کے بعد سوال تھا کہ صراط مستقیم کیا ہے, اس پر چلنے کا اللہ تعالیٰ کا حکم
ने जिस पर अल्लाह ने हुक्म दिया है उसके अलावा दीगर रस्ते कौन से हैं। तो सिरात मुस्तकीम हुई है जो हम सूरत फातिहा में अल्लाह से मांगते हैं, इहदिन सिरात मुस्तकीम सिरात अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम, कि हमको सीधी राह दिखा, रास्ता किन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी आयत की इन्हीं चीज़ों की तफसीर बयान करते हुए, सूरत नाम की आयत है और नहा व सिरात मुस्तकीम फत्तबिउहु वला तत्तबिउस सुबुल, कि ये मेरा रास्ता है इस पर चलो और इसको छोड़कर मुख्तलिफ रस्तों पर न चलो। आपने इसकी तफसीर कैसे बयान की कि लकीर खींची, लाइन खींची लंबी, और मैं क्या ये सिरातुल्लाह अल्लाह का रास्ता है, उसके पास आसपास छोटी छोटी लाइनें खींची, और मैं क्या यह शैतान के रास्ते हैं कि जिस पर हर रस्ते पर खड़ा शैतान अपनी तरफ बुलाता है। तो मालूम क्या हुआ कि अल्लाह का रास्ता एक है और शैतान के रास्ते मुख्तलिफ और अलग अलग हैं, और हकीकत भी यही है कि अल्लाह ताला का दीन एक ही है, उसमें कोई अलग अलग चीज़ें, फ़िरके, जमातें, अलग अलग मनहज अकीदे वो चीज़ें नहीं हैं। और इससे मालूम ये हुआ कि किसी का भी अगर अकीदा और मनहज उसका तरीका कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है तो वो अल्लाह का रास्ता नहीं है, वो सिरात मुस्तकीम नहीं है, क्योंकि सिरात मुस्तकीम एक ही है और वो जो अल्लाह ने कुरान सुन्नत में बयान किया है। उसके बाद इस रास्ते पर चलने का तरीका क्या है, चल कैसे चल सकते हैं कि किताब व सुन्नत को मजबूती से थामने पर और मजबूती से उन पर कायम होने पर, अल्लाह के हदों को कायम करने पर, जिस तरह के अल्लाह तआला का फरमान है, मैयुत अल्लाह और रसूल फ़ाउलाए के मालदीन अनामल्लाहु अलैहि मिन नबीय्यीन व सिद्दीकीन व शुहदा व सालिहीन, यानी इन लोगों के रास्ते पर, रास्ते को अपनाने पर जो नबी हैं, सिद्दीक़ और शुहदा और सालिहीन हैं। और इसके बाद कि सुन्नत की ज़िद क्या है, ये तो सुन्नत रास्ता था, सही रास्ता था, इसके मुखालिफ क्या है जो बिदत है, और बिदत के हवाले से यानी उसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बिदत क्या है कि मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैस मिन्हु फहुव रद्द, यह है बिदत की तारीफ़, कि जिसने हमारे इस दीन के अंदर ऐसी चीज़ पैदा की जो उसमें से नहीं है वो मरदूद है। तो दीन के अंदर हर वो चीज़ जो आप सरसम की तरफ से, अल्लाह की तरफ से नहीं है, वो मरदूद है। और दूसरी हदीस में भी आपने कुल मुहदसत बिदा व कुल बिदात दलाला बयान किया, इयाक मुहदसात उमूर, के नया कामों से बचो। और हमने बताया था कि नया काम क्या है कि हर वो चीज़ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैदा की गई। और फिर बिदअत किस कदर होगी और उसका अंजाम क्या होगा अगली हदीस में, कि मेरी उम्मत के 73 फ़िरके होंगे, सभी के सभी जहन्नम में जाएंगे सवाए एक के। तो जिससे मालूम हुआ कि बिदअत किस कदर है, और हमने उम्मत का मफहूम वादे किया था कि उम्मत से मुराद यहाँ पर कौन सी उम्मत है। उम्मत के दो किस्में हैं, एक उम्मत दावा है, यानी वो लोग जो आपकी दावत के मुखातब हैं, और वो सभी वो लोग जो आप से आने से लेकर क़यामत तक आने वाले हैं, जितने भी हैं काफर मोमन, वो सभी आपकी दावत के मुखातब हैं, ये उम्मत दावा है। और उम्मत इजाबा वो लोग जिन्होंने आपकी दावत को कबूल किया, तो यहाँ पर मुराद उम्मत इजाबा है जिन्होंने आपकी दावत को कबूल किया, कि ये वो लोग हैं जो 73 फ़िरकों में तकसीम होंगे और इन सभी के सभी जहन्नम में जाएंगे सवाए एक के। जिससे मालूम हुआ कि बिदअत किस कदर ज़्यादा होंगी और बिदअत का अंजाम क्या होगा, कि कलमा पढ़ने के बावजूद, दीन का नाम लेने के बावजूद भी वो जहन्नम को जा रहा है, और सिर्फ एक जो जन्नत को जाने वाले कौन हैं कि हम मा काना आला मिस्ली मा अना अलैहि व असहाबी, कि जिस रस्ते पर मैं और मेरे सहाबा हैं। और ये वो आप सरसम की हुई तारीफ, आपकी बताई हुई डेफिनेशन सुन्नत रस्ते की, कि जिसको समझना बहुत आसान है। आज कोई भी कहता है कि मेरा रास्ता सही है, मैं हदायत पर हूँ, मैं वो फ़िरका हूँ जो जन्नत में जाने वाला है, और हर कोई इस बात का दावेदार है, जिसको हदूसी हदीस में फ़िरका नाजिया का नाम दिया गया, और आज इंशाल्लाह हम उसको लेंगे। तो अगर कोई इसका दावा करता है तो हम उसको ये पेश करेंगे कि देखो तुम्हारा रास्ता क्या है, अकीदा क्या है, इबादत अल्लाह के दिन पर चलने के अंदाज़ क्या है तुम्हारे। अगर तो ये वो हैं कि जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, सहाबाए किराम का तरीका है, तो ठीक है। अगर नहीं है तो फिर सिर्फ दावा करने से, बातें करने से बात नहीं, बल्कि असल जो है वो हकीकत के, यानी कि ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर कौन चलने वाला है। फिर भी बिदअत की तकसीम की गई है
कि बिदत की दो बड़ी किस्में हैं, बिदत मुकफ़रा यानी कुफर तक पहुँचाने वाली बिदत है, और वो बिदत जो कुफर तक पहुँचाने वाली नहीं उसको उलमा बिदत मुफस्सिका कहते हैं। मुफस्सिका यानी फिस्क से, यानी जिससे आदमी फासिक हो जाता है लेकिन काफर नहीं होता। तो कुफर तक पहुँचाने वाली, कुफर में डालने वाली बिदत कौन सी है कि जिनका ताल्लुक आम तौर पर अकीदे से है, आम तौर पर जिनका ताल्लुक अकीदा से है, कि अकीदा के अंदर कोई ऐसी चीज़ें पैदा कर देना, किसी चीज़ का इनकार कर देना कि जो साबित शुदा है, या अपनी तरफ से कुछ चीज़ें और इजाद कर देना, अल्लाह ताला के नाम अस्मा उस्फात के हवाले से कोई चीज़ का इनकार करना, या उनकी मुख्तलिफ तरह की तावीलें करना कि अल्लाह के चेहरे का माना चेहरा नहीं है बल्कि वजह का माना सवाब है, रिदा है, ये सारा क्या है, ये बिदत है। इन लोगों को बिदती कहा जाएगा, तो ये भी बिदत है। लेकिन क्या बिदत मुकफ़रा है या मुफस्सिका है? हाँ, अगर तो अल्लाह ताला के नामों का इनकार, इस तरह की चीज़ों का इनकार है तो वो बिदत मुकफ़रा है। इस तरह इसी उलमा ने जो जहमिया फ़िरका गुजरा है उनको काफ़र करार दिया है, जहमिया को उलमा ने काफ़र करार दिया है, क्योंकि अल्लाह ताला के नामों का इनकार करने वाले, यानी जो कुरान सुन्नत में साबित शुदा है, और जो बिदत कुफर में कुफर तक पहुँचाने वाली नहीं, वो ऐसी बिदात जो आम तौर पर आमाल के अंदर होती है, यानी कोई इबादत ज़्यादा शुरू कर दी, अपनी तरफ से कोई जिक्र अज़कार हैं या कोई नमाज़ें हैं या कोई रोज़े हैं, जिस तरह के अभी शब बरात का मामला है या 27 रजब गुजरी है, इस तरह की चीज़ें अपनी तरफ से इन चीज़ों को ज़्यादा कर देना, तो ये क्या है? ये उन बिदात में से हैं जो बिदत मुफस्सिका हैं, कुफर तक पहुँचाने वाली नहीं हैं। मिलाद बताते खुद, हाँ जी, मिलाद मनाना क्या है? बजाते खुद मुफस्सिका है, लेकिन इसके साथ और बावका चीज़ें ऐड हो जाती हैं कि जिससे कुफर तक पहुंच जाता आदमी। मसलन कि मिलाद के बारे में ही जो मुख्तलिफ तरह के वो मिलादियों के अकीदे होते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाज़िर होते हैं उनके मजलिसों में, और आपकी हाज़िरी क्या वो ड्रामा रचाते हुए खड़े होते हैं, क़याम करते हैं, समझे ना? अगर इस तरह के अकीदे हैं तो कोई शक नहीं कि कुफर है, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाज़र नाज़िर होने का अकीदा है, आपके फौत हो जाने के बाद भी दुनिया में आ जाने का अकीदा है, जो कुरान के सरासर खिलाफ है, समझे ना? इल्मे गैब के अकीदे हैं बावकात, इस तरह की चीज़ें। तो ये वो चीज़ें हैं कि जिससे वो आदमी जो कुफर तक पहुँचाने वाली है। फिर मज़ीद बिदात की तकसीम जो है इबादतों के अंदर कि दो तरह की है, कि बावकात इबादतों के साथ इस तरह की काम करना जो बिदात के हैं, जिस तरह को उन्होंने बताया कि सूफियों के वो के गाने बजाने के इस तरह के मामलात होते हैं, या बावकात इबादतों के अंदर ऐसी चीज़ें शुरू कर देना जो दीन से नहीं है, तो ये सारी। और फिर ये भी कि बावकात बिदत जो है उससे इबादत बातिल हो जाती है और बावकात बातिल नहीं होती। फजर की नमाज को 3 रकते पढ़ लिया तो क्या होगा? नमाज बातिल हो जाएगी। और बावकात बातिल नहीं होगी कि जैसे मसलन, हाँ जी, वजू के अदा को 3 से ज़्यादा बार धो लिया तो ये नहीं कि वो उसका वजू बातिल हो जाएगा। हाँ, उसने अपने गुनाह किया है, गलत किया है, नाफरमानी की है, लेकिन वजू उसका सही होगा। उसके बाद सहाबा इकराम के बारे में हमने पढ़ा था कि अहले सुन्नत का सहाबा के बारे में क्या अकीदा है, कि उनके लिए दिल में मोहब्बत हो, उनके लिए दुआ हो, उनके लिए खैरख्वाही के जज्बात हों, उनकी अच्छाइयों को बयान किया जाए, और अगर किसी सहाबी से कोई गलती हुई है तो उसको फरामोश करना, उसको नज़रअंदाज करना, उसको बयान न करना। और उसमें कुरान करीम की आयतें उन्होंने जिक्र की हैं जिसमें अल्लाह ताला ने, और सिर्फ ये आयतें नहीं बल्कि बेशक बहुत सी और भी आयतें हैं, दसियों आयात हैं कि जिसमें अल्लाह ने सहाबा इकराम की फ़ज़ीलत, उनका मर्तबा और मुकाम का बयान फरमाया है। वल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फ़ी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना आवू व नसरू उलाइका हुमुल मुमिनूना हक़्क़ा लहुम मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन क़रीब। दूसरी आयत में वस्साबिक़ूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हुम व अअद्दा लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु ख़ालिदीन फ़ीहा अबदा ذلك الفوز العظيم. कि वो लोग
वो सहाबा को जो पहले सबकत ले जाने वाले हैं मुहाजिरीन अंसार में से, और वो लोग जिन्होंने उनकी इतबा की एहसान और नेकी के साथ, अल्लाह ताला उन पर राज़ी हो गया, वो अल्लाह पर राज़ी हो गए, तो अल्लाह ने उनके लिए जन्नत तैयार की हैं। ये सभी इस बात की दलीलें हैं कि सहाबा इकराम की अल्लाह ने बख्शिश मगफरत की है और उनके लिए जन्नत में मुकाम है। अच्छा, यहाँ पर एक बात हम कहना रात जिक्र नहीं हुआ, ये कि क्या सभी सहाबा के लिए ये आयतों का जो जिक्र आता है सभी सहाबा के लिए है? हाँ जी, नहीं, शुरू में है या आखिर में? देखिए, हम कहेंगे अमूमन सहाबा के बारे में ये हुक्म आम है, सहाबा के बारे में, असल ये है कि सहाबा के बारे में ये आयात हैं, ये अहादीस हैं, उनकी इज्जत, उनके एहतराम, उनके लिए मोहब्बत, उनके लिए अच्छे जज्बात, ये सारी चीज़ें सभी सहाबा के लिए हैं, उनके लिए बख्शिश से मगफरत के, तो जो इस तरह की चीज़ें सभी सहाबा के लिए हैं। लेकिन मुमकिन है किसी इक्का दुक्का सहाबी का मामला कुछ ऐसा हुआ हो कि जिसके उसके गुनाह हो और उस गुनाहों पर उसकी पकड़ हो क़यामत के दिन, लेकिन हमें हक नहीं कि हम उनके बारे में इस तरह की बातों में नुक्ताचीनी करना, इस तरह की चीज़ें करना, समझे ना, कि ये आयात और अहादीस जो सहाबा की फ़दीलत में है, उनके मर्तबे और मुकाम में है, असल ये है कि सभी सहाबा के लिए हैं। इसलिए अहले सुन्ना का अकीदा क्या है? अस्सहाबतु कुल्लुहुम अदूल, अस्सहाबतु कुल्लुहुम अदूल, के सभी के सभी सहाबा क्या हैं? वो अदल है, अदल के मानी नेक, मुत्तकी, परहेजगार हैं, सही हैं, सही सच्चे मोमन हैं, सच्चे मुसलमान हैं, असल ये है। और ये हुक्म अमूमन सभी सहाबा के लिए है, लेकिन अगर किसी सहाबी को कोई मामला ऐसा हुआ है, कोई ऐसा गुनाह, कोई ऐसी चीज़ें, तो उसका मामला हम अल्लाह पर छोड़ेंगे, उसका मामला हम अल्लाह पर छोड़ेंगे, अपनी तरफ से हमें उनकी तरफ, उनके ऊपर बातचीत करने का, उन पर नुक्ताचीनी करने की हमें इजाज़त नहीं है। किस लिए? उसकी दो तीन वजह हैं। पहली तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आम हदीस कि जो आदमी फौत हो जाए उसकी बुराइयाँ बयान न करो, जो आदमी फौत हो जाए उसकी बुराइयाँ बयान न करो, फ़इन्नहुम क़द अफ़दौ बिमा अमिलू, कि जो उन्होंने किया था वो लेकर चले गए, उनका मामला अल्लाह पर, समझे ना। इसलिए पहली बात तो ये, और ये हदीस आम है, चाहे सहाबी हो या कोई दूसरा हो, तो अगर किसी आम मुसलमान के बारे में हमको इजाज़त नहीं कि हम उनकी बुराइयाँ बयान करें फौत होने के बाद, चीज़ें क्या सहाबा की, तो एक चीज़ ये। दूसरी चीज़ कि मुमकिन है कि वो सहाबी जिससे कोई ज़ाहिरन हमें कोई तारीखी तौर पर किसी सीरत में किसी वाक़े में कोई मामला मिलता है कि उस सहाबी से कुछ तरह का वाक़ हुआ, वो जिस सूरत हुजरात की आयत में पढ़ते हैं याद नामजा कम फासिकुन, वहाँ पर जो वाक़ बयान किया गया है वलीद इब्न उकबा का, हाँ, इस तरह का कोई सहाबी फ़र्द करो उससे कुछ तरह का मामला हुआ भी, तो क्या ज़रूरी है कि मरते दम तक वो इस चीज़ पर रहा हो, उसे तौबा करनी हो, समझे ना। इसलिए हमको इजाज़त नहीं कि हम सहाबा के बारे में अगर कोई ऐसी चीज़ है भी तब भी उसमें कोई नुक्ताचीनी करें। तो ये है जो अहले सुन्ना का अकीदा है, और हमें खुसूसन यहाँ पर ये सूरत है सूरत हशर की जो आयात हैं अगले सफ़े पर, इसमें अल्लाह ने मुहाजिरीन का जिक्र किया जो अपने घरों को अल्लाह के दीन की खातर छोड़ कर आए, और दूसरे अंसार का जिक्र किया कि जिन लोगों ने अपने घर खोले उनके लिए, अल्लाह के दीन की मदद के लिए खड़े हुए और हर तरह की कुर्बानियाँ दी, तो इनके आगे तीसरा ग्रोह जिसका जिक्र यहाँ पर ऐसा इन आयतों के अंदर नहीं आया और अगली आयतों में है, वो क्या है? वल्लज़ीन जाउ मिन बादिहिम, ये तो मुहाजिरीन अंसार का हो गया, और असल में उन्होंने सिर्फ इसलिए जिक्र किया क्योंकि वो सिर्फ सहाबा की उनका मर्तबा मुकाम बयान कर रहे हैं, लेकिन चाहिए था उस आयत को भी जिक्र करते ताकि उससे मालूम होता कि बाद में आने वालों का सहाबा के बारे में क्या मौक़िफ़ होना चाहिए, बाद में आने वाले क़यामत तक आने वाले मुसलमानों का जो अंसार और महाजिन सहाबा गुजर चुके हैं उनके बारे में क्या रवैया होना चाहिए, क्या रवैया उसमें? वल्लज़ीन जाउ मिन बादिहिम यक़ूलून रब्बना अग़फिर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान वला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू, दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारी बख्शिश कर दे और हमसे पहले हमारे वो भाई जो ईमान के साथ जा चुके हैं, उसमें सहाबा भी, ताबईन भी, सभी इस उम्मत के लोग सभी शामिल हैं, और सबसे अव्वल कौन है? सहाबा है।
وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا, اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے لیے کسی طرح کا کوئی کینہ, کوئی بغض, کوئی ایسی چیز نہ ہو. یہ ہے ایمان والوں کی دلیل. اہل ایمان کو اللہ نے, یہ سارے ایمان والوں کی اللہ نے ان کے رتبے بیان کیے ہیں, کس مہاجرین ہیں, انصار ہیں, ان کے بعد آنے والے وہ لوگ قیامت تک کہ جو اگرچہ ان کو نہیں ملے, ان کو دیکھا نہیں ہے, لیکن ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ان کے دل میں کسی مسلمان کے لیے, صحابی تو بہت بڑی بات ہے, کسی مسلمان کے لیے بھی ان کے دل میں کس طرح کا کوئی کینہ بغض نہ ہو. یہ ہے مسلمان کا موقف دوسرے مسلمانوں کے حوالے سے. تو ہم بات کر رہے تھے کہ جو ان تینوں میں سے ہے وہ تو مومن ہیں, مہاجرین بھی, انصار بھی, اور جو ان کے لیے دعا کرتے ہیں اور ان کے سینے ان کے لیے پاک اور صاف ہیں, اور جو ان تینوں میں سے نہیں ہیں وہ پھر ان مسلمانوں کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں, اپنے آپ کو کسی اور امت سے شمار کریں. تو یہ ہے. مزید صحابہ کے بارے میں ہم رکے تھے. اگلے اس صفحے پر آخری سوال جو ہے, تفصیلی طور پر صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ میں افضل کون ہے. اس سے پہلے بلکہ سوال تھا کہ صحابہ اکرام کے اجمالی طور پر ان کی افضلیت کیا ہے. اجمالی طور پر کے معنی یعنی کہ اس میں مہاجرین ہیں, انصار ہیں, بدر والے, احد والے, اس طرح سے ان کی ترتیب ہے, لیکن تفصیلی طور پر کیا ہے. اس میں حضرت عبداللہ بن عمر کی حدیث بیان کی گئی ہے, فرماتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد میں, آپ کے زمانے میں کیا کہتے ہیں, حضرت بکر کے برابر کسی کو نہیں سمجھتے, پھر حضرت عمر پھر عثمان ان کو درجہ دیتے, یعنی سب سے پہلا درجہ ان کے صحابہ کے نزدیک کس کا تھا, ابو بکر کا. اور یہ حدیث ذرا بہت اہم ہے, اس کو ذرا غور سے پڑھیے کیونکہ آگے بھی اس کی ضرورت ہے ہمیں, کہ صحابہ سب سے پہلے ابو بکر کو ان کی تقدیم کرتے, ان کا درجہ دیتے, اور اس کے ان کے برابر کسی کو نہیں سمجھتے. ابو بکر کے بعد کس کا درجہ سمجھتے, عمر کا. عمر کے بعد کس کا, عثمان کا. تو حضرت عمر اپنے ابن عمر پاتے ہیں کہ ہم صحابہ کے نزدیک یہ تینوں تھے, پہلے ابو بکر, پھر عمر, پھر عثمان. اس کے بعد کہتے ہیں ہم تمام صحابہ کو چھوڑ دیتے, یعنی پھر جو ہے کسی کو دوسرے پر اس کی تفضیل یا فضیلت اس کی بیان نہ کرتے, ان کے مابین کس طرح کی کوئی یعنی کہ فضیلت بیان نہ کرتے. لیکن دوسری احادیث میں حضرت علی کی فضیلتیں بھی بیان ہیں, حضرت علی کی فضیلتیں بیان ہیں, جس کا بھی ذکر کریں گے آگے چل کے. اس کے بعد اگلے صفحے پر کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشر مبشرہ کے بارے میں فرمایا, کیا فرمایا, عشرات فی الجنہ, النبی فی الجنہ, و ابو بکر فی الجنہ, و عمر فی الجنہ, و عثمان فی الجنہ, و علی فی الجنہ, علی کے نیچے زیر ڈالی ہوئی ہے, علی فی الجنہ, و طلحۃ فی الجنہ, و زبیر بن العوام فی الجنہ, و سعد بن مالک فی الجنہ. کون سعد بن مالک؟ ہاں, یہ سعد بن ابی وقاص کے نام سے مشہور ہیں, لیکن ابو وقاص ان کے باپ کی کنیت ہے, باپ کا نام کیا ہے, مالک. تو سعد بن ابی وقاص ہیں, یہ سعد بن مالک. و عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ. اچھا, اس میں ایک صحابی کا ذکر نہیں ہوا, کون؟ ابو عبیدہ بن جراح. ابو عبیدہ بن جراح کا ذکر دوسری احادیث میں ہے. تو ہاں, سید بن زید کا بھی نہیں ہے. ہاں جی, ہاں, خود راوی حدیث کے, اس حدیث کے خود راوی ہیں سید بن زید, اس لیے انہوں نے اپنا نام نہیں لیا, جزاک اللہ خیر. تو سید بن زید اس حدیث کے خود راوی ہیں, انہوں نے اپنا نام نہیں لیا. تو ابو عبیدہ بن جراح بھی ہیں. تو یہ کون ہے, عشر مبشرہ. ان کو یاد کرنا ہوگا انشاءاللہ سبھی کو. چاروں خلفاء ہیں اپنی ترتیب سے, ان کے بعد کون ہیں, طلحہ بن عبید اللہ ان کا پورا نام, اور زبیر بن العوام, سعد بن ابی وقاص, عبد الرحمن بن عوف, عبید بن الجراح, اور سعید بن زید. یہ سبھی صحابہ جو ہیں عشر مبشرہ ہیں. عشر مبشرہ کے معنی, عشرہ کے معنی دس, مبشرہ کے معنی جن کو بشارت دی گئی جنت کی خوشخبری دنیا میں دی گئی. تو کیا صرف یہی ہیں جن کو جنت کی خوشخبری ملی؟ تو ان کو عشرہ مبشرہ کیوں کہا کہ ایک ہی وقت میں ان کے لیے جنت کی خوشخبری دی گئی. اس حدیث میں اس طرح سے ذکر آتا ہے, اور دوسری حدیث میں ایک دوسرے سیاق سے, دوسرے انداز سے ذکر ہے کہ ایک اس صحابی کو آپ اجازت دیتے اور فرماتے کہ اس کو خوشخبری دو جنت کی, اس کو جنت کی خوشخبری بھی دو ساتھ. وہ دوسری حدیث میں اس طرح سے آتا ہے. تو یہ وہ صحابہ ہے کہ جن کو ایک ہی وقت میں جنت کی خوشخبری ملی, ورنہ جنت کی خوشخبریاں اور بھی کئی صحابہ کو ملی.
यानी एक तो है अमूमन बद्र के सहाबा, लेकिन इनके नाम के साथ भी जिस तरह सूरह हुजरात में किसका पढ़ा था, साबित में कैस बिन शम्मास, याद रखे कर चीज़ों को, साथ में कैस बिन शम्मास जिनको जन्नत की खुशखबरी मिली, समझे ना, ईसा बिलाल उनके आगे जन्नत के चलने की आवाज़ आप सुन रहे हैं, तो क्या क्या है वो, जन्नत की खुशखबरी है उनके लिए। अब्दुल्लाह बिन उमर के बारे में आता है कि उनको आपने जन्नत की खुशखबरी दी, और वो लोग जो जन्नत में बगैर हिसाब के जाएंगे उसमें कौन था, हाँ काशिफ बिन मुहसन, उनको बगैर हिसाब के जन्नत में जाने की खुशखबरी। कहने का मकसद कि और भी कई सहाबा हैं जिनको जन्नत की खुशखबरियाँ मिली मुख्तलिफ औकात में, लेकिन ये वो सहाबा हैं कि जिनको एक ही वक्त में जन्नत की खुशखबरी मिली। अच्छा, यहाँ पर हम एक और चीज़ को बयान करते चले, क्योंकि आगे शायद इसका जिक्र नहीं आएगा, वो ये है कि किसी के लिए जन्नती या जहन्नमी होने का फैसला करना, क्या हमको हमें इसकी इजाज़त है, ये मसला चे लिखे यहाँ पर, क्योंकि इस तरह की चीज़ें हमें चाहिए, अगरचे किताब में नहीं है लेकिन इसका इलम हमको होना चाहिए। कि अहले सुन्ना का अकीदा है कि वो अपनी तरफ से अपनी राय से किसी आदमी के बारे में भी, चाहे कितना भी मुत्तकी नेक परहेजगार क्यों ना हो, उसके जन्नती होने की वो गवाही शहादत नहीं देते कि वो फला जन्नती है। और यहाँ से हमें हमारे यहाँ बाद औकात अल्फाज जो कहे जाते हैं उसको सही करने की ज़रूरत है कि फलां बहिश्ती, हमारे यहाँ नाम लेते हैं कि जो फौत हो चुका हो फलां बहिश्ती, कि उसको बहिश्ती में पहुँचाया हुआ माशाल्लाह पहले से, समझे ना, फलां मरहूम, यहाँ अरबों के यहाँ मरहूम का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। अब मरहूम का माना भी क्या है कि जिस पर रहम हो चुका, अब हमें क्या पता है उस पर रहम हुआ ही नहीं हुआ, हम उम्मीद करेंगे उसके लिए अल्लाह की रहमत की, जो नेक मुत्तकी परहेजगार ईमान पर था तौहीद पर था, हम उसके लिए अल्लाह की रहमत की उम्मीद करेंगे। लेकिन दो टोक फैसला कर देना कि वो जन्नत में चला गया, ये उसी वक्त है कि जिनके बारे में कुरान और हदीस में नाम से आया है कि फला फला जन्नती है, समझे ना। वैसे हम अमूमन कहेंगे कि हर तौहीद पर फौत होने वाला जन्नती है, लेकिन हम बात कर रहे हैं बराए नाम, यानी किसी का नाम लेकर कहना, यानी फ़र्ज करो आज के ज़माने में कोई आलम दीन फौत होता है, शेख इब्ने बाज़ है, शेख इब्ने वसैमीन है, हाँ उनका तकवा, उनका इल्म, उनकी हर चीज़, यानी कि वो है कि जो हर कोई जानता है और वाज़े होंगे, लेकिन क्या हम इन चीज़ों को देख कर कह सकते हैं कि वो जन्नती हैं, हमें इसका हक नहीं है, हमें इसका हक नहीं है। किस लिए नहीं है, क्योंकि बाद अवकात वो यहाँ आपको हदीस सही बुखारी की हदीस है, हत्ता कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह उस हदीस को रवायत करने से पहले बाब क्या बनते हैं, बाब उन ला युकालु फलानु शहीद, ये ना कहा जाए कि फलां शहीद है, और ये भी लफ्ज हमारे यहाँ चलता है कि जो अल्लाह यानी कि मैदानों में कत्ल हो जाते हैं फलां फलां शहीद, बल्कि मैदानों में कत्ल होने के अलावा आजकल तो शहीद और बहुत ज़्यादा है, कुश्ती करता मर गया वो भी शहीद है, समझे ना, हत्ता के फिल्मों के कंजर को मर गया, अपनी एक्टिंग करता मर गया वो भी शहीद हो जाता है। खैर, तो हम बात उनकी कर रहे हैं कि जो मार्के के अंदर मरता है, जंग लड़ते हुए मरता है अल्लाह के नबी आसमान, उसको भी कहते फरमाते हैं, उसके बारे में भी आपने शहीद होने का कहा कि इसको नहीं कहोगे शहीद। वो एक सहाबी का वाकया जो आता है एक आदमी का, कि बड़ी तेज के जोर शोर से जंग लड़ रहा था, तो लोगों ने कहा कि जो मार कैसे आज मारा है, किसी ने नहीं मारा, यानी बहुत जंग लड़ी इसने, तो आप मैं कि ये जहन्नमी है, ये जहन्नमी है। साहबा हैरान हुए कि अगर ये जहन्नमी है तो फिर जन्नती कौन होगा। एक साहबी उसके पीछे लग गए कि देखिए उसका क्या करता है, लड़ता रहा ताकि जब बहुत ज़्यादा ज़ख्म लगे, गिर पड़ा, तो ज़ख्मों को बर्दाश्त न कर सका, उनकी तकलीफ़ उनकी दर्द, तो अब जान ख़त्म करने के लिए, तकलीफ़ से बचने के लिए क्या किया उसने, तलवार नीचे रखी, उसके ऊपर अपने आप को डाला और खुदकुशी कर ली। वो साहबी जो उसका पीछा कर रहा था आपके पास आया और कहने लगा अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, कि मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हो। आप मानते कि भाई तुम पहले से गवाही देते हो, आप इस बात आप किस बात की गवाही दे रहे हो, क्या मुनासिबत गवाही देने की। कहने लगा कि आपने जिस आदमी के बारे में कहा कि फलां जहन्नमी है, उसने ये कुछ किया है। उसके बाद आपने कहा कि आदमी बाद अवकात लोगों की नज़र में, जो हमने हदीस पढ़ी थी पहले, कि लोगों की नज़र में ऐसे अमल करता है कि जो जन्नत वालों के हैं, लेकिन वो अल्लाह के यहाँ जहन्नमी होता है उस। तो यहाँ पर इमाम बुखारी क्या फरमाते हैं, बाब ला युकाल फलां शहीद, यह ना कहा जाए कि फलां शहीद है। हम ये कहेंगे अल्लाह ताला उसको शहादत का रुतबा दे, या शहीद इंशाअल्लाह ये कह सकते हैं कि शहीद है अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ने चाहा तो।
लेकिन दो टोक तौर पर शहीद होने का कह देना, उसको जन्म में भेज देना है भी, समझे ना। इसलिए अहल सुन्नत का अकीदा है कि हम किसी को नाम के साथ, उसका नाम लेकर नहीं कह सकते कि फलां जन्नती है, चाहे वो कितना भी मुत्तकी नेक परहेजगार क्यों ना था, सवाए के जिनका नाम कुरान और हदीस में या हदीस में आया है। हाँ, वस्फ है भी फलां फलां लोग जन्नती हैं, जो भी तौहीद पर फौत हो गए, जो भी अल्लाह की राह में शहीद हो गए, जन्नती हम कहेंगे, लेकिन उसका नाम लेकर ऐसा कहना हमें जायज़ नहीं है। इस तरह उसके बरक्स किसी के बारे में ये कहना कि फलां जहन्नमी है, सवाए के जिनका नाम आया कि फला फला जहन्नमी है, या बद्र वाले जो बद्र में जो मरे थे काफर, उनके बारे में जिक्र आया कि वो जहन्नमी है, हम उनके बारे में कहेंगे, अगरचे नाम उनका एक एक नाम नहीं भी है, लेकिन वैसे किसी का नाम लेकर कहना कि फला जहन्नमी है, उसका नाम लेकर चाहे वो हमारे सामने शिर्क पर भी क्यों ना मर गया, हमारे सामने शिर्क पर मरा तब भी क्या, क्योंकि आपको ऊपर की हालत का पता है और दिल की हालत अल्लाह जानता है। और उसमें एक बहुत एक ख़तरनाक हदीस आपको सुनाते हैं, और यह हमें इन चीज़ों को आजकल समझने की ज़रूरत है, क्योंकि आजकल इस तरह के फितने बहुत ज़्यादा हैं। एक जंग हो रही थी काफरों के साथ, तो हज़रत उसामा बिन ज़ैद वो भी जंग में थे, तो उन्होंने एक काफर के ऊपर तलवार उठाई, तो काफर ने आगे से कलमा पढ़ लिया, तो कलमा पढ़ने के बाद बावजूद भी हज़रत उसामा बिन ज़ैद ने उसको कत्ल कर दिया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब आके बताया गया कि इस तरह से हुआ है, तो आपने उसामा को बुलाया, क्या तुमने उसको बुलाया कि तुमने इसको कत्ल क्यों किया जबकि उसने कलमा पढ़ लिया था। तो हज़रत उसामा फरमाने लगे कि वो तो तलवार से बचने के लिए कलमा पढ़ रहा था, जब देखा कि तलवार सर पर आ गई है तो कलमा उसने अपनी जान बचाने के लिए पढ़ा है। तो आपने कहा, क्या तुमने उसके दिल को फाड़ कर देखा है, क्या वो तलवार से बचने के लिए कलमा पढ़ रहा था या अल्लाह के लिए पढ़ रहा था। तो आपने बार बार हज़रत उसामा को ये कहते रहे, हत्ता कि आपने कहा कि अगर वो ये कलमा क्यामत के दिन लेकर आ गया तो तुम क्या करोगे। यानी किसी कलमा को, मुसलमान को, कलमा कहने वाले को कत्ल करना, उसके खिलाफ तलवार उठाना कितना बड़ा जुर्म है। हालांकि हज़रत उसामा का ये मामला अगर अकली तौर पर देखा जाए तो बड़ा वाज़ेह नज़र आता है, भाई ठीक है, उसने तलवार सर पर देखी तो कलमा पढ़ लिया, जिस तरह के हज़रत उसामा ने समझा था। लेकिन आपने क्या फरमाया, अगर ये कलमा क़यामत के दिन लेकर आ गया तो तुम क्या करोगे। हत्ता कि हज़रत उसामा मानते हैं कि मैं इस कदर परेशान हुआ कि मैंने कहा कि काश के मैं इससे पहले मुसलमान ही ना होता, अब मुसलमान होता ताकि मैं, तो कहने का मकसद ये इतना ख़तरनाक मामला है। तो हम जो है, चाहे हमारे सामने को कुफर पर शिर्क पर मर रहा है, तब भी हम नहीं कहेंगे कि ये जहन्नमी है। इसलिए हमारे यहाँ बावकात कहते हैं वो कि इतने लोग, इतने काफिर जहन्नम वासिल हो गए, वो खबरों में देते हैं, ये ऐसे लफ्ज़ कहना सही नहीं है। तो हम कहेंगे हर जो कुफर पर मर गया, शिर्क पर मर गया, वो जहन्नमी है। अल्लाह के नबी क्या फैसला है, मन मात यदु लिल्लाह निद्दन दखल अन्नार, कि जो भी अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारता हो मर गया, वो जहन्नम में है। लेकिन हम बात कर रहे हैं किसी का नाम लेकर, किसी को खुसूसन उसको तायीन करते हुए कि फला ऐसा है। और ये चीज़ यहीं पर भी, यहाँ पर भी, और भी इस तरह के कई अहकाम हैं तकफीर के बारे में। किसी को काफिर कहना, हम कहेंगे हर मुशरिक काफिर है, हर आदमी जो अल्लाह के सिवा औरों को पुकारता है वो मुशरिक है और मुशरिक काफिर है। लेकिन एक आदमी को मखसूस करके कि फला आदमी, फला नाम का आदमी मुशरिक है, काफिर है, समझे ना, क्यों काफिर है, उसके लिए दलील चाहिए। उसके लिए यानी एक है इसको तकफीर के, इसकी भी दो चीज़ें हैं। एक तकफीर मुतलक है कि आम तौर पर काफिर कहना किसी को, जो भी उसका इस तरह के वस्फ हो कि शिर्क करने वाला काफिर है। एक तकफीर मुअय्यन है कि किसी की तायीन करके उसको ख़ास तौर पर कहना कि फला आदमी, फला नाम का आदमी काफिर है। यहाँ पर एहतियात की ज़रूरत है, यहाँ पर एहतियात की ज़रूरत है। अगरचे हमारे पास दलील हो भी, तब भी हमें उस शख्स को भी देखना होगा कि वो ये काम, उसने जो कुफर का किया है, जो ज़ाहिर कुफर की चीज़ है, वो क्यों किया उसने, समझे ना, उसने ज़ाहिर तौर पर ये कुफर की चीज़ क्यों की है। तो इसलिए हमें इस तरह के मामलात में बहुत एहतियात की ज़रूरत है। बावकात हम चीज़ को देखते हैं ज़ाहिर, वो चंद दिन पहले एक वो मैसेज के कोई आदमी मस्जिद में बैठा, मोबाइल खोल के बैठा हुआ था, उसने कहा भाई यहाँ पर अल्लाह का जिक्र करो, तो यहाँ पर भी मोबाइल खोले हुए,
कहने लगे मैं इस मोबाइल पर यह देख रहा हूँ कि कुरान को मैंने कहाँ पर छोड़ा था और आगे कहाँ से पढ़ना है, देखिए ना। यानी उसका मोबाइल देखने का अंदाज क्या है, उसकी नीयत क्या है, और ये उसको किस अंदाज से समझ रहा है। इसलिए हर चीज़ को ज़ाहिरन नहीं लेना चाहिए, उसके पीछे क्या है। इसलिए ऐसी चीज़ों में, और खुसूसन जहाँ पर कुफर ईमान का मसला हो, क्योंकि कुफर ईमान के में क्या है, किसी को किसी को काफिर कहने का क्या नतीजा है, अगर वो काफिर नहीं है तो कहने वाला काफिर हो जाता है, कहने वाला काफिर हो जाता है। अगर वो काफिर है वाकई अल्लाह के हुक्म में, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक काफिर है तो ठीक है, वरना वो कहने वाला काफिर हो जाता है। तो ये मसला भी बड़ा एक संगीन मसला है, इंशाल्लाह तफसीलों कभी इस पर बात होगी। तो यहाँ पर हमारी बात चली थी। अच्छा जी, उसके बाद हम आगे आप सल्लम का बताया है कि आप हसन हुसैन के बारे में आपने क्या फरमाया कि जन्नत के नौजवानों के सरदार होंगे और आपके रेहान रेहानत हो, क्या आप सल्लम के क्या थे, रेहान जानते हैं ये जो खुशबूदार पौधा होता है, तो उसके तो आपने माया कि मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ तो तुम भी इनसे मोहब्बत करो, सहाबी को फरमाया कि तुम भी इनसे मोहब्बत करो। और हज़रत फातिमा के बारे में फरमाया कि सैयदतु निसाए अहले जन्ना, के जन्नती औरतों के सरदार होंगी। बहुत से सहाबा इकराम के बारे में कभी इज्तमाई और कभी इंफरादी तौर पर बहुत सारे फ़ज़ाइल का तज़किरा कि आया है। इस तरह की फजीलतों से यह साबित नहीं होता कि सहाबे फजीलत दूसरे सहाबा से हर एतबार से अफजल हैं, यानी बाद सहाबा की फजीलत जिक्र हुई बाद की नहीं हुई। अब इसका मानना ये नहीं कि जिसकी फजीलत का जिक्र आया वो दूसरों से अफजल है, ये चीज़ नहीं है। लेकिन इससे अमूमन क्या पता चलता है कि सहाबा की फजीलतें क्या हैं। तो कहते हैं कि तीन के बारे में हज़रत इब्ने उमर का कौल जो पहले गुजर चुका है, जहाँ तक हज़रत अली के बारे में उनका ताल्लुक है तो उम्मत का इजमा है कि खुलफाए सलासा के बाद रूए ज़मीन पर सबसे अफजल वो थे, हज़रत अली थे। अच्छा, उसके बाद सवाल है रसूल सल्लम के बाद खिलाफत की मुद्दत कितनी है, उसमें जवाब अबू दाऊद वगैरह से उन्होंने रिवायत की है, सईद इब्न जुमहान से कि, और उन्होंने रिवायत की सफीना से नकल किया कि आपने क्या फरमाया, खिलाफत नबूवत 30 सना फमई उतिल्लाहुल मुल्क मन यशा, के नबूवत की खिलाफत या नबूवत के तरीके पर, नबूवत के तरीके, नबूवत के अंदाज से जो खिलाफत होगी वो 30 रहेगी, उसके बाद अल्लाह ताला जिसको चाहेगा वो बादशाहत या बादशाहत देगा। और तारीखी तौर पर यही मुद्दत है, उसमें मुद्दत क्या है, अबू बकर सिद्दीक उनकी उम्र के उनकी मुद्दत थी 2 और 3 उनकी खिलाफत थी। हज़रत उमर की खिलाफत 10 और 6 थी, हज़रत उमर की खिलाफत 12 थी, और उसके बाद हज़रत अली की 4 और 9 उनकी खिलाफत थी, और उसके बाद जो है 6 बाकी रहते हैं 30 में से, वो हज़रत हसन बिन अली जो उनकी बैत की गई उनकी खिलाफत, उसके बाद हज़रत अमीर माविया को उनकी बादशाहत रही। और अमीर माविया भी कोई शक नहीं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं और बादशाहों में से अफजल तरीन बादशाह हैं, बादशाहों में अफजल तरीन बादशाह हैं। और उनके बाद इनके बादशाह आए को अच्छे को बुरे को इस तरह के साथ चलते रहे, लेकिन जिन्होंने इनके जो खिलाफत राशिदा के जिन्होंने उस दौर को जिंदा किया, उसको ताज़ा किया, वो कौन थे, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़। उनकी खिलाफत कब थी, हाँ जी पता होना चाहिए, हाँ सालों के हिसाब से कौन से साल थे, हाँ जी माशाल्लाह, हमें इतनी बड़ी शख्सियत की तारीख का तो पता होना चाहिए, और कुछ नहीं तो, हाँ जी उनकी खिलाफत थी 1 हिजरी के बिल्कुल आखिर में, 99 से 101 तक, यानी 2 साल की सिर्फ 2 की उनकी खिलाफत थी, उसके बाद फौज हो गए थे। तो उन्होंने इस अंदाज से खिलाफत की बादशाह, यानी इस अंदाज से निज़ाम चलाया कि उन्होंने हुक्मर फारूक की खिलाफत के उसको याद दिला दिया, इसलिए उनको खामस खुलफाए राशिदीन कहा जाता है कि इनके खुलफाए राशिदीन के 5वें खलीफा, 4 खलीफा ये थे और 5वें उनको शुमार किया गया है। आगे सवाल है, मजमू तौर पर चारों खुलफाए राशिदीन की खिलाफत की क्या दलील है, उसकी भी कहते हैं कि कई दलीलें हैं, 30 की तायीन की जो हदीस पहले गुजरी है वो भी है इसमें, और उसके बाद अगली हदीस जो सहाबी का ख्वाब है
जिसके ख्वाब को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उसकी जो है उसको साबित किया। सहाबी का ख्वाब क्या है? सहाबी है समरा बिन जुंदब, कहते हैं मैंने ख्वाब देखा कि क्या देखा कि एक डोल जानते हैं ना, बाल्टी वगैरह इस तरह की चीज, वो आसमान से नाजिल हुई, लटकाई गई। तो अबू बकर आए और उसकी रस्सी को दस्ताने से पकड़ा, और थोड़ा सा पानी पिया। फिर उमर आए, उसकी रस्सी के दस्ताने से पकड़ा और इतना पानी पिया कि खूब सैर हो गए, असूदा बनी, खूब सैर हुए, बहुत ज़्यादा पानी पिया। फिर उस्मान आए, उसकी रस्सी को दस्ताने से पकड़ा और इतना पिया कि सैर हो गए। फिर अली आए और उनको उसके दस्ताना पकड़ा और वो खुल गया, पकड़ा और वो खुल गया और उसमें से कुछ पानी उन पर पड़ गया, कुछ पानी उन पर पड़ा। आपने इसकी क्या ताबीर की? ताबीर की क्या की कि अबू बकर सिद्दीक की उनकी जो मुद्दत खिलाफत थी और उस खिलाफत के अंदर जो इस्लाम की अदमत के लिए काम हुआ, तो अबू बकर सिद्दीक का ज़माना सिर्फ 2 साल का था, 2 साल 3 महीने, इसलिए उन्होंने कहा कि थोड़ा सा पानी पिया उन्होंने। और उनके ज़माने में ज़्यादा फतूहात भी ना हो सकी, किस वजह से? क्योंकि उस वक्त यानी कि लोग दीन से मुर्तद हो रहे थे, ज़कात को मना यानी देने से इनकार कर रहे, मुख्तलिफ तरह के फितने खड़े हो चुके थे, तो उनका काफ़ी अरसा जो काफ़ी वक्त जो है इन फितनों को दबाने ख़त्म करने पे लगा, कुरान करीम की तदवीन इस तरह की चीज़ों में काफ़ी उनकी मसरूफियत रही। अगरचे फतूहात शुरू कर दी उन्होंने और ईरान और रूम के बहुत से इलाके उनके ज़माने में फतह हो गए थे, लेकिन ज़्यादातर फतूहात उमर फारूक के ज़माने में हुई, क्योंकि उस वक्त मुसलमानों के अंदरूनी इख्तलाफात ख़त्म हो चुके थे और सारे मुसलमान दुश्मन के मुकाबले के लिए सभी के सभी मुत्तहिद थे। इसलिए उनका बताया गया कि उन्होंने थोड़ा सा पानी पिया, लेकिन हज़रत अली का अपने हज़रत उमर का ज़माना लंबा 10 साल का, उससे ऊपर का हज़रत उस्मान का 12 साल का ज़माना, कि उसमें खूब फतूहात हुई, लेकिन जब हज़रत अली ने वो डोल पकड़ा तो खुल गया। क्या मतलब? कि वो फितने और फसाद जो खड़े हुए उनके ज़माने के अंदर, तो ये चीज़ें हों। तो ये हदीस बाद दलील है किस बात की? चारों खुलाफा की इस तरतीब की, खिलाफत राशिदा की चारों खुलाफा की इस तरतीब की बाद दलील है, जिसके अंदर कोई दूसरे शक व शुबह की गुंजाइश नहीं रहती। अब इनमें अबू बकर सिद्दीक का सबसे पहले खिलाफत का क्या दलील है उसकी? उसमें फरमाते हैं कि सही बुखारी में वाक़ आता है कि एक औरत रसूल के पास आई किसी काम के लिए, तो आपने कहा कि दोबारा लौट के आना, तो उसने कहा कि अगर मैं आपको ना पाऊँ तो फिर तो आप मैं कि अबू बकर के पास जाना। तो ये वाज़ दलील है किस बात के? अबू बकर की खिलाफत की। और सिर्फ इतनी नहीं बल्कि उनकी खिलाफत की बहुत सी दलीलें हैं, अबू बकर सिद्दीक की खिलाफत की बहुत सी दलीलें हैं। कई दलीलों में वाज़ तौर पर है कि अबू बकर सिद्दीक जो है उनके लिए उनको जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ों में अपनी जगह पर इमामत इमामत का उनको कहते, बल्कि आप जब फौत हो रहे थे, मर्ज़ुल मौत में थे, तो आपने किसको इमामत का कहा? अबू बकर सिद्दीक को। तो कहने का मकसद बहुत सी चीज़ें हैं कि जो अबू बकर सिद्दीक के इन चारों खुलफा में पहले होने की दलील है। अच्छा, जो ये कहता है कि नहीं अली का नंबर पहला है, वो दमतम मस्त कलंदर, हाँ जी हमारे यहाँ कौरियाँ चलती है ना, भी देखिए एक एक चीज़ के अंदर अकीदा है, एक एक चीज़ के अंदर अकीदा है। हम अगर तौहीद की दावत दे ना दे, मुशरक अपने शिर्क की दावत दे रहा है, चाहे वो गाने बजाने की शक्ल में हो, चाहे वो क्वालियों की शक्ल में हो, समझे ना, मुशरक अपनी शिर्क की दावत दे रहा है, अपना शिर्क फैला रहा है, अपनी गुनाह गुमराही फैला रहा है। तो हज़रत अली को जो पहला कहते हैं, उनके पास क्या दलील है? उनके पास भी बाग चीज़ें हैं। आपने क्या फरमाया है हदीस में कि आप मेरे साथ ऐसे हो जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हारून थे, लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं है। इसको उन्होंने क्या बनाया कि अगर हज़रत अली का मुकाम आप सल्लम के साथ वही है जो हारून अलैहिस्सलाम के साथ हारून को मूसा के साथ था, तो इसका माना कि हज़रत अली के पहले खिलाफत मिलना चाहिए। इस तरह की चंद चीज़ें, लेकिन हम कहेंगे पहली बात तो इसके मुताबिक इसके जो मुखालिफ हदीस अबू बकर सिद्दीक के मुतालिक हैं वो इससे कहीं ज़्यादा और कहीं ज़्यादा सही हैं, तादाद भी उनकी ज़्यादा हदीसों की और सही और वाज़े भी हैं, सही और वाज़े भी हैं, जिस तरह अभी आपके सामने हदीस है। दूसरी चीज़, उम्मत का इजमा किसकी खिलाफत पर हुआ?
ابوبکر صدیق. کسی نے مخالفت کی؟ اگر کوئی مخالفت کا ذکر ہوتا بھی ہے تو وہ صرف ایک دن کا تھا, صرف وہ معمولی وقت کا تھا, وہ بھی بیعت کرنے کی حد تک, یعنی کہ انکار کیا تھا, صرف بیعت کرنے کی حد تک, بیعت کرنے میں کوئی صحابی لیٹ ہوا, سمجھے نا. ورنہ پوری امت کا اس پر اجماع ہے, اور اجماع کیا چیز ہوتی ہے, جو قرآن و سنت کے بعد تیسری بڑی دلیل ہے اس شریعت کی. ہمارے پاس دلیلیں کیا ہیں؟ قرآن ہے اللہ کا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و حدیث ہے, اور تیسری کیا ہے؟ اجماع ہے. اجماع کیا ہوتا ہے کہ کسی مسئلے پر, کسی چیز پر اس امت کے جتنے بھی علماء ہیں, اس دور کے, اس زمانے کے جتنے بھی علماء ہیں, وہ سبھی کے سبھی اس پر متفق ہو جائیں کہ یہ مسئلہ اس طرح سے ہے, چاہے وہ شرعی حکم ہو یا کوئی خلافت جیسا کوئی اس طرح کا معاملہ ہو, کوئی واقعہ ہو جس پر سبھی متفق ہو جائیں. تو ساری امت کا اجماع ہے اس پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت کس کی ہے؟ ابو بکر صدیق کی ہے. اور بذات خود حضرت علی اور حضرت علی کے جو کو اس وقت کو زیادہ ہی ان سے محبت رکھنے والے, کسی میں ان کے مخالف نہ تھے. تو اس لیے ان چیزوں کا شور مچانا, پراپیگنڈے کرنا, اس کی کوئی حقیقت نہیں. تو یہ تھا صحابہ کے بارے میں. اس کے بعد اگلا ہے, اولی الامر عمراء حکام کے لیے ہم پر کیا واجب ہے؟ کہ حکام اور حکمران, پہلی بات اولی الامر سے مراد کون ہے؟ اولی الامر سے مراد کون ہے؟ علماء ہیں اور حکمران ہیں, علماء اور حکمران دونوں ہی ایسے. لیکن حکمران کون سے کہ جن کے بارے میں یہاں پر ان کی خیر خواہی کرنا, ان کے صورت میں یعنی کہ یہ حق ان پر تائید کرنا, ان کی حق چیزوں میں اطاعت و فرمانبرداری کی جائے, نرمی کے ساتھ ان کو نصیحت کی جائے, ان کے پیچھے نماز پڑھی جائے, ان کے ساتھ مل کر جہاد کیا جائے, زکوٰۃ و خراج ان کو ادا کیا جائے, اور ان کی طرف سے ہونے والا ظلم زیادتی کو برداشت کیا جائے, صبر کیا جائے, ان کے خلاف ہتھیار نہ اٹھایا جائے, سمجھے نا, جب تک کوئی کھلا کفر انہیں نہ دیکھا جائے, سمجھے, اس طرح کی ساری چیزیں. ان چیزوں کے حقدار کون ہیں؟ کون حکمران؟ ہم نے اس میں ذکر کیا تھا کہ حکمران تین طرح کے ہیں, یاد ہوگا آپ کو کہ حکمران تین طرح کے ہیں. کیا کون ہیں؟ ظالم ہو, فاسق ہو, ہاں, وہ سبھی مسلمانوں کے حکمران ہی ہیں. لیکن ہم نے وہاں پر کچھ اور ذکر کیا تھا کہ یا تو کافر ہے, کھلا کافر ہے, کوئی ہندو سکھ کوئی عیسائی یہودی ہے, سمجھے نا, کیا اس کی اطاعت ہم پر واجب ہے؟ کافر حکمران کی اطاعت ہم پر واجب نہیں ہے. صرف اگر اس کی اطاعت کرنی ہے تو اس حد تک کریں کہ جس میں اس کے شر سے بچ جائیں. اور یہ بھی مسلمانوں کو حکم ہے کہ اس کے یعنی اس کو ہٹانے کی ان کی کوشش ہو, لیکن کب؟ جب ان کے پاس اتنی طاقت ہو کہ واقعی اس کو ہٹا سکیں. ورنہ اگر ہٹانے کی طاقت نہیں ہے تو پھر جو اس کا کفر بدماشی ہے اس کو برداشت کریں جب تک اپنی وہ طاقت کھڑی نہ کر لیں. یہ کون؟ کافر حکمران. اور دوسرا اس کے مقابلے میں جو مسلمان حکمران, جس کا یہاں پر ذکر ہوا ہے, جس کی اطاعت, جس کی ساری چیزیں ہم پر واجب ہیں, چاہے وہ ظالم ہو, چاہے وہ فاسق ہو, چاہے وہ کیسا بھی کیوں نہ ہو, اسلام کے دائرے سے خارج نہ ہو, الا ان تروا کفرا بواحا, صحابہ کرام نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی وعدہ مسامت کی حدیث میں, تو آپ فرماتے ہیں تو وعدہ کہ آپ نے ہم سے بیعت لی تو یہ فرمایا, حکم دیا کہ اپنے حکمرانوں کی اطاعت کریں, ان کا کہا مانیں اور ان کے خلاف نہ اٹھیں جب تک ان کے اندر کوئی کھلا کفر نہ دیکھ لیں, ایسا کھلا کفر کہ جس پر کھلی اور واضح دلیلیں ہوں. تو بات کر رہے تھے کہ مسلمان حکمران, اور تیسری طرح کے ایک اور بھی ہیں کہ جو کافروں ہی کے تربیت یافتہ, انہیں کے ٹرینڈ کیے ہوئے مسلمانوں کے مہرے شکل میں آپ کے اوپر لا کر بٹھا دیے جاتے ہیں, سمجھے نا, مسلمان کافروں ہی کے تیار شدہ ہیں, وہیں سے ٹریننگ لے کر آئے ہیں, وہیں سے تربیت لی ہوئی ہے, لیکن وہ نام کوئی مسلمان کا رکھتا ہے, کچھ چہرہ تو خیر انہیں کا ہوتا ہے, شکل ان کی ہوتی ہے, خیر, تو وہ لا کر آپ کے اوپر بٹھا دیتے ہیں آپ کو حکمران بنا کر, اور وہ انہیں کے ایجنڈے, انہیں کے سارے پروگرام وہ آپ کے اوپر لا کر نافذ کرتا ہے. تو وہ کوئی فرق نہیں کہ کافر خود آ کے بیٹھ گیا, وہ آ کے بیٹھ گیا, وہ ایک ہی چیز دونوں, سمجھے نا, وہ دونوں کا ایک ہی چیز ہے. لیکن ہم بات کر رہے ہیں کہ یہ چیزیں
ये अहकाम जो दिए गए हैं यहाँ पर उन हुक्मरानों के लिए है जो मुसलमान हुक्मरान है। तो मुसलमान हुक्मरान है तो उसके साथ हमें चलना इस अंदाज से हम पर फर्ज और वाजिब है, उसकी इताअत करना, उसके लिए खैरख्वाही हो और इस तरह से सारी चीज़ें। उसकी दलीलें बहुत सी हैं, बहुत सी दलीलें हैं, उनके हकूक़ बहुत सारे हैं, एक हक नहीं है। यहाँ पर जो चंद एक चीज़ों का जिक्र हुआ है, उनकी इताअत फरमानबरदारी का मामला, उनका साथ देने का, उनकी खैरख्वाही, अद्दीन व नसीहा, उसमें आपने क्या फरमाया कि किन किन के लिए दीन नसीहत है, खैरख्वाही है, अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए, उसकी किताब के लिए और मुसलमानों के हुक्मरानों के लिए, वाले अइम्मतुल मुस्लिमीन, मुसलमानों के हुक्मरानों के लिए खैरख्वाही, उनके लिए दुआ करना। हमने जिक्र किया था कि बासर सालीन का क्या कहना है कि अगर मुझे पता हो कि मुझे ऐसी दुआ का मौका मिल रहा हो जो दुआ अल्लाह के यहाँ कबूल होने वाली हो तो मैं हुक्मरान के लिए करूँगा, अपनी किसी गलत मकसद के लिए नहीं करूँगा, हुक्मरान के लिए करूँगा। किस लिए? कि उसकी इसलाह से पूरे कौम की इसलाह है, मेरा जाती मसला होगा, मेरे जात का यानी उसका फ़ायदा मुझे अपनी जात की हद तक होगा, लेकिन हुक्मरान की इसलाह हो जाए तो पूरी उम्मत की इसलाह है, पूरी कौम की इसलाह है। और ये वो चीज़ें हैं कि जिसको आज हम यानी कि तस्लीम करने के लिए थोड़ा मुश्किल लगता है हमको, ये तो यानी कि बड़ी शायद लचक की बातें हों, ये तो शायद दरबारी मुल्ला की बातें हों, ऐसी चीज़ें नहीं हैं। बात यह है कि अगर वो हुक्मरान मुसलमान है तो तब हमें फ़र्ज बनता है उसकी इसलाह करना। अगर वो गलती भी देखते हैं तो उसको बताना, समझाना, किस तरह से, बग़ैर तान व तशनी किए, बग़ैर उसकी तशहीर किए, मिंबर पर, स्टेजों पर नहीं, जो हमारा अंदाज होता है, उसके पास चुपके से जाकर। हज़रत उस्मान के बारे में बाद लोगों को कुछ कहते थे तो किसी हज़रत उस्मान बिन ज़ैद को कहा कि तुम उनके पास क्यों नहीं जाते, क्योंकि उस्मान बिन ज़ैद के साथ बहुत उनका गहरा ताल्लुक था, तो उनको ये बात क्यों नहीं समझाते। तो हज़रत उस्मान मानेंगे क्या ज़रूरी है कि जो बात उनको कहूँ तुमको आकर बताऊँ कि मैंने उनको इस तरह की बात की है। देखिए सहाबा किराम का समझाने का अंदाज़ क्या होता था, बताने का अंदाज़ क्या होता था, और ये वजह थी कि फितने खड़े नहीं होते थे। लेकिन हमारे यहाँ तो पहली बात तो गलती है या नहीं है, अपोजिशन खड़ी कर ली और फिर मेंबर स्टेज बना रही है और वहाँ पर जाकर यानी कि इस अंदाज, तो यहाँ पर फितने खड़े होते हैं। तो हम बात कर रहे थे कि अगर चाहे काफर हुक्मरान भी क्यों ना हो, काफरों का मोहरा भी क्यों ना हो, तब भी उसके खिलाफ खड़े होने के लिए, तलवार उठाने के लिए एक बहुत बड़ी सोच फिक्र की ज़रूरत है। और आप देख रहे हैं आजकल आपके सामने क्या हालात है। अब कोई शक नहीं कि सीरिया की जो बशार ये सारे बदतरीन काफर हैं, आज के नहीं, मैं नहीं कहता, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह का फतवा है, उन्होंने कहा कि नुसैरी ये इनका जो फ़िरका है, नुसैरी फ़िरका, इनका कुफर यहूदो नसारा से बदतर है। तो कुछ शक नहीं है इनके कुफर में, लेकिन इनके खिलाफ उठने का नतीजा क्या है आपके सामने है। तो इसलिए या तो ऐसी ताकत हो, कुव्वत हो कि वाकई ही आप उस काफर हुक्मरान को, उस बेईमान को हटा सकते हो, उसको गिरा सकते हो, वरना फिर ये है कि उसके जुल्म को बर्दाश्त करो। हज्जाज बिन यूसुफ के बारे में आप सभी जानते हैं, उसका जुल्म सितम। तो उस वक्त के उलमा ने क्या कहा, उस वक्त के उलमा ने हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह क्या फरमाते हैं कि हज्जाज जो है तुम पर अल्लाह का अज़ाब है, और अल्लाह का अज़ाब तलवारों से नहीं टलता, किसे टलता है, दुआओं से टलता है, अपनी इसलाह करने से टलता है, अपनी इसलाह करो। और जिस तरह बात रवायतों में आता है कमा तकुनुना युवल्ला अलैकुम, कि जिस तरह के तुम होगे तुम पर ऐसे ही हुक्मरान मुसल्लत किए जाएंगे। वह तली से किसी ने पूछा ना कि क्या वजह है, अबू सद्दीक उमर फारूक के ज़माने में अमन अमान था, सभी लोग एक थे और कोई इस तरह की चीज़ें नहीं थी जो आपके ज़माने में पैदा होगी। तो तली ने क्या फरमाया, हज़रत अली फरमाते हैं कि असल बात यह है कि अबूबकर सद्दीक उमर फारूक के साथी मैं और मेरे जैसे थे, और मेरे साथी तुम और तुम्हारे जैसे हो। तो इसलिए ये फितने खड़े हो गए। तो कहने का मकसद ये वो चीज़ें हैं जो बड़ी ख़तरनाक हैं, कि जिनके लिए सिर्फ जाती वो जज्बा जोश इस तरह की चीज़ों की नहीं बल्कि होश की ज़रूरत है, और उस होश को भी कुरान और सुन्नत की दलीलों के साथ उसके साथ चलाने की ज़रूरत है। तो उसमें उन्होंने दलीलें दी हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, यहाँ पर मिनकुम का लफ्ज़ ये इस बात की दलील है कि ये सारी चीज़ें मुसलमान हुक्मरान के लिए है, काफर के लिए नहीं है।
اسم وعطی و استعمل علیکم عبد, کہ سنو اور اطاعت کرو چاہے تم پر کوئی غلام بھی کیوں نہ بادشاہ بنا دیا جائے. اور دوسری حدیث میں من رأى من امیره شیئا لکھا ہوا ہے, شیئا یکرہ فلیصبر علیہ فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات الا مات میتۃ جاہلیہ, کہ جو اپنے امیر سے, امیر سے مراد حکمران ہو, خلیفہ ہو, بادشاہ, کس بھی نام سے ہو, اس سے کوئی ایسی چیز دیکھے جو ناپسندیدہ ہو, ناپسندیدہ چاہے دین کے لحاظ سے ہو یا دنیا کے اعتبار سے ہو. ہاں دین کے لحاظ سے ہے تو اس کو سمجھائیں, ایسے انداز سے سمجھائیں کہ جس سے اس کو, یعنی وہ اس چیز سے باز آ جائے, اس کو فائدہ ہو, یا دنیا کے اعتبار سے بھی. تو آپ مانتے کہ اس پر صبر کرو, کیونکہ جس شخص نے جماعت سے ایک برست بھی الگ ہوا, الگ ہو کر مر گیا, وہ جاہلیت کی موت مرا, یعنی جس نے حکمران کی مخالفت میں مر گیا. جماعت سے مراد کون ہے؟ جماعت سے مراد جو ان کے مسلمان حکمران کے خلاف سے, اس کے ساتھ مل کر چل رہے ہیں, جو مسلمان حکمران کے ساتھ مل کر چل رہے ہیں یہ جماعت ہے. جو اس سے الگ ہوا وہ آپ مانتے ہیں کہ جاہلیت کی موت مرتا ہے. اور اس پر جس نے ہم نے ذکر کیا ہے کہ بہت لمبا موضوع ہے, اور یہ چند حدیث نہیں بلکہ ان کے دسیوں بلکہ سینکڑوں کی تعداد میں شاید حدیثیں اس موضوع پر, کہ جس میں آپ نے مسلمانوں کو جو تعلیمات دیں حکمرانوں کے ساتھ چلنے کی, ان کے ساتھ معاملات کرنے کی, اور ان کے لیے خیر خواہی یہ چیزیں کرنے کی. اس کے بعد کہتے ہیں سوال, امر بالمعروف و نہی منکر کس پر واجب ہے اور اس کے مراتب کیا ہیں؟ امر بالمعروف کے معنی, امر کے معنی حکم, معروف نیکی کا, اچھی چیز کا حکم, و نہی منکر, نہی کے معنی منع کرنا, منکر کے معنی برائی, کہ نیکی کا حکم دینا, برائی سے روکنا, یہ کس پر واجب اور اس کے مراتب کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونا چاہیے جو لوگوں کو نیکی کی طرف بلائے, بلائے اور اچھے کام کا حکم دے, برائے, برے کاموں سے روکے, اور یہی وہ لوگ ہیں جو نجات پانے والے ہیں. اچھا, تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو یہ کام کرے, اور یہی لوگ ہیں جو نجات پانے والے ہیں. اچھا, یہ اس جماعت کو نجات مل گئی, باقیوں کو؟ ہاں جی جواب دیجئے نا. آپ آیت آپ کے سامنے, اس کا ترجمہ آپ نے سن لیا ہے کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو یہ کام کرے, اور آخر میں فرمایا ہے کہ یہ لوگ ہیں جو نجات پانے والے ہیں. اچھا, یہ جماعت کو تو نجات مل گئی اس کام کرنے سے, باقی لوگ؟ ہاں جی, باقی لوگوں کو کیا کرنا ہے, وہ کیسے نجات پائیں گے؟ اس لیے اس آیت کا جو دوسرا معنی کیا گیا ہے وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ, تم کو وہ جماعت ہونا چاہیے, من کا لفظ جو ہے یہاں پر من جو جس کا معنی انہوں نے کیا ہے تم میں سے کیا ہے نا, بعض دوسرے علماء نے کہا ہے کہ من کم لفظ کا لفظ یہاں پر تبعیدی نہیں ہے کہ میں سے نہیں ہے, بلکہ تم کو وہ جماعت ہونا چاہیے, اے مسلمانوں تم کو وہ جماعت بننا چاہیے کہ جو یہ کام کریں, دعوت دیں خیر کی طرف, نیکی کا حکم دیں, برائی سے منع کریں. کیونکہ یہ نیکی کا حکم دینا, برائی سے منع کرنا ہر آدمی کا کام ہے. اگلی حدیث میں اس کی وضاحت ہو رہی ہے. کیا فرمایا آپ نے؟ من رأى منكم منكرا, کہ تم میں سے جو بھی کوئی برائی دیکھے, عالم ہو جاہل ہو, چھوٹا ہو بڑا ہو, امیر ہو غریب ہو, مرد ہو عورت ہو, کوئی بھی کیوں نہ ہو, فلیغیرہ بیدہ, اس کو روکے اپنے ہاتھ سے, فإن لم يستطیع, ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں, فبلسان, اپنی زبان سے, فإن لم يستطیع, زبان سے روکنے کی طاقت بھی نہیں, فبقلبہ, اپنے دل سے اس کو برا جانے, ذلک وذلک اضعف الایمان, صرف دل سے برا جان لینا کیا ہے؟ ایمان کی کمزوری کی دلیل ہے, سب سے کمزور ایمان ہے. اچھا, حدیث کے ظاہر آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ آپ کوئی برائی دیکھتے ہیں تو سب سے پہلے ہاتھ سے اس کو, ہاں جی, توڑیں, روکیں, ماریں, اگر نہیں کر سکتے تو پھر زبان سے, اگر پھر بھی نہیں تو پھر دل سے. تو کیا خیال ایسے ہی ہے؟ ہاں جی, پھر بھی حدیث میں تو اس طرح سے ہے. اسی لیے ہم یہاں پر آپ کو ہمیشہ کہتے رہتے ہیں کہ قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے بھی علم چاہیے. اگر آپ صرف اس حدیث کو ظاہر سے دیکھیں تو پھر حدیث کا ظاہر یہی ہے کہ آپ کسی کو برا کام دیکھیں جاتے ساتھ ڈنڈا اس کے ساتھ میں برسا دیں کوئی بات کہے بغیر, لیکن ایسا نہیں ہے. امام نووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حدیث میں
जो तरतीब आई है अमल के अंदर, अमली इतबार, अमली लिहाज से उसके बरक्स है। अमली तौर पर हम सबसे पहले उस काम को बुरा जानेंगे, क्योंकि जब आप उस काम को बुरा समझ नहीं रहे तो फिर उसको रोकेंगे कैसे भी। तो दिल से बुरा जानने का काम सबसे पहले का है, ये सबसे पहला मरहला है। अमली तौर पर प्रैक्टिकली अंदाज में सबसे पहले उस बुरी चीज को बुरा जानना, बुरा ख्याल करना, उसको दिल में उसके लिए नफरत पैदा होना। तो दिल में नफरत पैदा होगी, दिल में उसके अंदर उस बुराई का एहसास हुआ, अब आपको क्या करना है, उसको जाकर रोकना। किससे? जबान से, जबान से रोकना। और जबान से रोकने के लिए मुनासिब तरीका इख्तियार करना, वो दावत के अंदर हम जो पढ़ते हैं आपको बताते हैं कि किस तरह बुराई को रोकना है। चाहे कब्र पर सजदा किए हुए आदमी, बुत के सामने सजदा किए हुए हैं, उसको जाते साथ कहो, ऐ काफर मुशरिक बेईमान, क्या कर रहा है तू, हाँ क्या बात सुनेगा आपकी। इसलिए कितनी बड़ी भी बुराई क्यों ना हो, और शिर्क से बढ़कर बुराई नहीं है, तो इस उसको रोकने का अंदाज भी है। जबान से कहने के लिए भी मुनासिब अंदाज, मुनासिब अल्फाज, पुत्री का उदु इला सबीर रब्बी का बिलहिकमत वल मौइदतिल हसना। तो यहां पर तो जबान से रोकना, उसके बाद तीसरा मरहला है हाथ से, तीसरा काम हाथ से, और वो भी हर एक का नहीं है, दिल से हर एक का है। हर एक पर फर्ज है कि जो बुराई देखे उसको दिल से बुरा जाने, चाहे अमीर हो गरीब हो, वो चाहे हुक्मरान हो या कोई फकीर हो, समझे ना, हुक्मरान जिसके हाथ में डंडा है, जिसके हाथ में हुकूमत है, फकीर जिस बेचारे का कोई बस नहीं चलता, उसके पास कोई इख्तियार नहीं है, उसको भी जरूरी है कि वो उस बुराई को दिल से बुरा जाने, क्योंकि दिल से बुरा जानने पर उसको क्या, उसका कोई नुकसान होगा, कोई नुकसान नहीं। तो हाँ ये है कि उसको दिल से बुरा जानकर उससे अलग होना होगा, उसे उसके साथ में चलना होगा, ये जरूरी है। तो जहां तक जबान का है, हाँ ये कुछ कर सकते हैं कुछ नहीं कर सकते, कि जिनको अल्लाह ताला, जिनका ईमान मजबूत है, और आपने सिर्फ माया कि सिर्फ दिल से बुरा जानकर बैठ जाना, जबान को इस्तेमाल ना करना, ये ईमान की कमजोरी के दलील है। तो जबान को इस्तेमाल करना चाहिए, अगरचे जरूरी नहीं कि आप कुछ सख्त अल्फाज, कुछ नर्म अल्फाज, कुछ ठंडे अल्फाज के साथ, क्या कितना बड़ा भी जालिम बादशाह क्यों ना हो, कितना बड़ा भी जाबर क्यों ना हो, अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करेंगे तो उसको भी, वो भी असरअंदाज, उस पर भी असरअंदाज होते हैं। अल्लाह ताला मूसा और हारून को दोनों को भेजा फिरौन की तरफ, तो क्या फरमाया, फकूला लहू कौलन लयीना, है तो बड़ा बदमाश लेकिन तुमने क्या करना है, उसके साथ बात बड़ी नरमी से करनी है, बहुत नरमी से बात करनी है, बहुत आसानी की बात कहनी है, लाअल्लहु यतज़क्कर व यख्शा, शायद को डर जाए, अल्लाह का डर खौफ उसके दिल में पैदा हो जाए। तो कहने का मकसद कि जबान का इस्तेमाल हर एक का फर्ज है, हर एक को चाहिए, लेकिन करने के लिहाज से कुछ लोग करते हैं कुछ नहीं करते, करना चाहिए। जहां तक तीसरी बात है वो हाथ का इस्तेमाल, वो हर एक पर फर्ज नहीं है, जबान का इस्तेमाल हर एक पर फर्ज है, दिल से बुरा जान हर एक पर फर्ज है, लेकिन कुव्वत का इस्तेमाल, हाथ का इस्तेमाल वो हर पर फर्ज नहीं है, वो सिर्फ उसी पर फर्ज है कि जिसको अल्लाह ने को इख्तियार दिया है, हुक्मरान है, कोई ऑफिसर है, घर के अंदर बाप है, समझे ना, वो औलाद को अंदर उनको देखता है गलत चीज़ें, उनको समझाया बताया नहीं, बात आते तो उनको सख्ती से मना करना, समझे किसी तरह से भी, कि जहाँ पर भी आदमी उसके पास कोई इख्तियार है कि जिसमें वो सख्ती से हाथ से उस चीज़ को रोक सकता है, तो उसको रोकना फर्ज है। नहीं उसने हाथ से उसको रोकता और बुराई बाकी रहती है तो मुजरिम और गुनहगार है। तो ये है बुराई को रोकने और उसके हवाले से। इस सिलसिला में आया तो हदीस बहुत ज़्यादा है, ये तमाम नसूस इस बात पर दलालत करती हैं कि अमर बिलमारूफ नहीं मुनकर हर हाल में वाजिब है, ये चीज़ किसी भी मुस्लिम से साकत नहीं है, जब कोई दूसरा उसे अदा न करे, और बंदा जितना उस पर कादिर होगा। अच्छा, इसका हुक्म क्या है, क्या ये फ़र्ज़ ऐन है या फ़र्ज़ किफ़ाया है, नेकी का हुक्म देना बुराई से रोकना। हदीस की रूह से हम देखते हैं तो ये पता चलता है कि फ़र्ज़ ऐन है, लेकिन हकीकत में फ़र्ज़ किफ़ाया है, समझे ना, हकीकत में फ़र्ज़ किफ़ाया है। फ़र्ज़ किफ़ाया होने का माना कि कहीं पर भी कोई बुराई पैदा हुई, किसी ने उठकर उसको रोक दिया, एक ने, दो ने, चार ने रोक दिया उसको, बुराई ख़त्म होगी, बाकी क्या सारे लोगों, सारे शहर के लोगों का फ़र्ज़ है कि आप उसको रोकें भी, क्योंकि फ़र्ज़ आयन अगर कहेंगे फिर सभी को लाना पड़ेगा,
और जो नहीं आता उसको गुनाहगार होगा, समझे ना। इसलिए हम चाहते हैं कि अहकाम को सीखें। हाँ, हदीस से ये मालूम होता है मन रहा मिनकुम मुनकरन, के जो भी तुम में से बुराई देखे, तो अल्फाज तो हदीस के इसी तरह से हैं, लेकिन प्रैक्टिकली अंदाज में अमली तौर पर हम देखेंगे वो फ़र्ज़ आयन नहीं है। वो क्या है? फ़र्ज़ कफाया है। फ़र्ज़ कफाया का मानी कहीं भी बुराई है, किसी ने उठकर उसको मना कर दिया, बुराई ख़त्म हो गई, तो बाकियों का फ़र्ज़ भी अदा हो गया। किसी ने मना नहीं किया कि सभी के सभी गुनाहगार हैं, लेकिन एक के कहने पर वो बाज नहीं आया, फिर क्या होगा? फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर दूसरों पर भी फ़र्ज़ है कि वो अपने अपने अंदाज से उसको रोकने की कोशिश करें जब तक बुराई ख़त्म नहीं होती। कि बाज़ फ़र्ज़ आयन होता है कि जब अगर कोई दूसरे लोग उसको जानते ही ना हो कि बुराई है, या आम लोगों को नहीं पता कि ये काम जो हो रहा बुरा है, लेकिन आलमी दीन को, किसी ख़ास आदमी को पता है कि बुरा काम है, तो उस पर उस वक्त फ़र्ज़ आयन होता है, उस वक्त उस पर फ़र्ज़ आयन होता है कि उसको रोके। लेकिन अगर ऐसी चीज़ है कि जिसका सभी को पता है कि ये गुनाह है, हाँ ठीक है, आलम पर उस पर उस वक्त भी ज़्यादा फ़र्ज़ होगा, वो इस लिहाज से कि उसके पास शरी दलीलों का, शरी दलीलों के साथ इसका इलम है, अगर जो बाकी लोग भी जानते हैं, लेकिन उस पर इसकी जिम्मेदारी बाकी लोगों से ज़्यादा है। तो ये इस हवाले से। उसके बाद आखिरी सफ़ा माशाल्लाह हमारे इस कोर्स का, हमारे अकीदे का, कहते करामात औलिया का क्या हुक्म है। हमने पहले पढ़े थे मौजज़ात, यहाँ हैं करामात। मौजज़ात और करामात में क्या फ़र्क है? हाँ जी, मौजज़ात होते हैं नबियों रसूलों के लिए, और हमें यहाँ पर भी इसलाह करने की ज़रूरत है कि किसी के साथ कोई अल्लाह की तरफ से कोई ऐसी चीज़ पेश आ जाती, बड़ा मौजज़ा पेश आया, समझे ना। तो मौजज़ात अल्लाह की तरफ से होते हैं किन के लिए? नबियों रसूलों के लिए। और करामात किन के लिए है? अल्लाह के नेक बंदों के लिए, औलिया के लिए। अगरचे आप यहाँ पढ़ेंगे उन्होंने ज़िक्र किया है कि अल्लाह के नेक बंदों के साथ पेश आने वाली करामात का ताल्लुक भी असल में अंबिया रसूलों के साथ ही है, वो भी रसूलों के लिए असल में मौजज़ात ही हैं, कि अल्लाह ताला किसी नबी की उम्मत में किसी बंदे पर, उसके हाथों पर कोई करामत ज़ाहिर करके उस नबी की ही सदाकत को वादे करता है, उस नबी की सच्चाई को उसी को साबित करता है, समझे ना, असल ये चीज़ है। तो ये फ़र्क है करामात और औलिया अपने मौजज़ात में, कि मौजज़ात अंबिया रसूलों के लिए होते हैं ख़ास तौर पर, और करामात जो है वो अल्लाह के नेक बंदों के साथ होती है। एक चीज़, दूसरी चीज़ कि मौजज़ात और करामात क्या इनको ज़ाहिर करना, पेश करना किसके हाथ में है? सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। वो अगर मौजज़ा है तो किसी नबी रसूल के हाथ में नहीं है, अगर करामत है तो किसी अल्लाह के नेक बंदे के हाथ में नहीं है। वमा कान रसूल बिआयति इल्ला बिइज़्निल्लाह, कि किसी नबी के लिए मुमकिन नहीं था कि वो कोई निशानी, कोई मौजज़ा लाता अल्लाह के हुक्म के बगैर। कुरान करीम के अल्लाह के नबियों की बात हो रही है कि अल्लाह के नबी रसूल नामुमकिन है क्योंकि मौजज़ा दिखा सके जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो और जब तक अल्लाह ताला खुद ना दिखाए। तो अगर अल्लाह के नबियों का मामला ये है तो फिर अल्लाह के आम नेक बंदों का कि वो अपने हाथों से जब चाहें करामत दिखा दें। इसलिए हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि बाद लोग जो जब चाहें वो झुर्रू फेर कर करामतें ज़ाहिर कर देते हैं, ये कौन है? ये औलिया शैतान है, ये शैतान के वली हैं, अल्लाह के वली नहीं है, ये शैतान के वली हैं। तो इसलिए दूसरी चीज़ करामत और मौजज़ात के हवाले से ये समझने की ज़रूरत है कि ये अल्लाह की तरफ से होते हैं, अल्लाह ताला जब चाहे जिसके हाथों चाहे इसको ज़ाहिर कर दे, इससे बंदों का कोई इख्तियार नहीं है, ना नबी और रसूलों का इख्तियार है अपना और ना ही अल्लाह के किसी ने एक बंदे का इख्तियार है। तीसरी चीज़, इनका मकसद क्या होता है? मौजज़ात का मकसद हमने बताया था कि मौजज़े का माना क्या है? मौजज़ा, कि ऐसी चीज़ जिससे दूसरे लोग आजिज़ हों, दूसरों को आजिज़ कर देने वाली चीज़। तो यानी अल्लाह नबियों के हाथों पर ऐसी चीज़ें दिखाता है कि जो लोग, आम लोग करने से आजिज़ होते हैं। क्यों दिखाता है? उस नबी की सदाकत और सच्चाई को ज़ाहिर करने के लिए कि नबी सच्चा नबी है। कौम आद ने मौजज़ा मांगा और क्या कहा कि पहाड़ से ऊँटी निकले, अब पहाड़ पर ऊँटियाँ पैदा करते हैं,
तो उनके नबी हूद अलैहिस्सलाम ने दुआ की, अल्लाह ने पहाड़ से उंगली निकाल दी कि ये वो काम कि जो कोई करने पर कादर नहीं था। और मुजजात होते भी आमतौर पर नबियों के ऐसे होते हैं कि जो उस वक्त की कौमों के लिए चैलेंज होते हैं, वो चीज़ उस कौम के अंदर बहुत आम होती है, कौम को उस पर फख्र होता है कि हम बहुत इसके माहिर हैं। अल्लाह ताला नबी के हाथों ऐसी चीज़ दिखाता है जो उन सारे को तोड़ हो। हम मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जादू का बड़ा दौर था, जादूगर बड़े ऊंची चोटी के जादूगर, तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को डंडा दिया जो उनके सारी छड़ियाँ रस्सियाँ खा गया और बता दिया कि तुम्हारा जादू इसके मुकाबले में कुछ नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में तिब का, इन चीज़ों का हिकमत का बड़ा ज़ोर था, बड़े बड़े अतिब्बा थे, बड़े बड़े हकीम थे, तो ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ऐसा मौजज़ा दिया कि मुर्दों को जिंदा कर देते, लाओ अपनी तिब तुम दिखाओ तुम किसी को जिंदा करके। आप सरसम के ज़माने में क्या था? आपके ज़माने में लोगों को अपनी शेर व शायरी पर, अपनी अरबी ज़बान पर बड़ा फ़ख्र था कि हम अरबी ज़बान के बड़े माहिर हैं, और उनकी शेर व शायरी होती, बड़े बड़े उनके मुशायरे होते, कसीदे लिखे जाते, और जिसका कसीदा सबसे अच्छा होता बैतुल्लाह में उसको लटकाया जाता, इस कदर बाजार लगते उनके इस चीज़ के लिए। तो अल्लाह ताला ने आपको मौजज़ा दिया कुरान का और साथ चैलेंज कर दिया कि ले आओ इस तरह पूरा कुरान ले आओ, नहीं 10 सूरतें ले आओ, 10 में एक सूरत ले आओ, इस तरह की कोई चीज़ भी ले आओ, चैलेंज कर दिया। तो ये है मौजज़ा। तो बात कर रहे थे कि मौजज़ा या करामत, मौजज़ा अल्लाह ताला अपने नबियों को देता है उनकी सदाकत सच्चाई के लिए और कौमों को बताने के लिए कि अल्लाह का नबी सच्चा है। और करामत का माना, करामत का लफ्ज़ी माना क्या है? किसी का इकराम करना, किसी की इज्जत अफजाई करना, कि अल्लाह ताला अपने किसी नेक बंदे की इज्जत अफजाई के लिए उसके हाथों पर कोई ऐसी चीज़ दिखा देता है जो आम लोग जिसको नहीं कर पाते या नहीं कर सकते, उसको यानी उसकी अल्लाह ताला के उसका मर्तबा मुकाम दिखाने के लिए। अच्छा, एक और चीज़ इस मौजू पर, क्या किसी के हाथों पर करामत का ज़ाहिर हो जाना क्या इस बात की दलील है कि ये शख्स बाकी सारे लोगों से अफजल है? ये चीज़ नहीं, ज़रूरी नहीं है, बल्कि उससे कहीं ज़्यादा बेहतर अफजल दूसरे लोग होंगे। एक अल्लाह ताला किसी के हाथों इस तरह की चीज़ जाहिर करता है किसी ख़ास मौके महल पर, किसी ख़ास मुनासबत से कि वहाँ पर उसकी ज़रूरत होती है, कि वहाँ पर कोई बेईमान लोग ज़्यादा हैं, कोई अल्लाह के बारे में शक व शुबहात है उनको, या इस आदमी को जो दावत दे रहा है, जो अल्लाह के दीन की बात कर रहा है उसको झूठला रहे हैं, समझे ना, ख़ास तौर पर ये उसका मुकाबला कर रहे हैं, अल्लाह ताला उसके हाथों की ऐसी करामत ज़ाहिर कर देता है कि जिससे उसकी इज्जत अफजाई हो। इसका माना ये नहीं कि वो सब बाकी सभी लोगों से अफजल है, और यही वजह है आपके इल्म के लिए कि जिस कदर इस उम्मत के अंदर करामतें सहाबा ताबीन के, इन करामतें ज़्यादातर जो ज़ाहिर कब हुई हैं, सहाबा ताबीन के दौर के बाद, यानी उतनी करामतें सहाबा के दौर में नहीं थी जितनी ताबीन के दौर में है, उतनी ताबीन के दौर में भी नहीं थी जितनी बाद में जाहिर हुई। अब पूछने वाला पूछे भी क्या वजह है, सबसे अफजल लोग तो सहाबा हैं, उनके बाद ताबीन हैं, अब करामते बाद में ज़्यादा क्यों जाहिर हो रही हैं? क्योंकि सहाबा के ताबीन के सहाबा के दौर में ईमान पुख्ता इस कदर था कि किसी को शक व शुबे की गुंजाइश नहीं थी। हाँ, कहीं की ज़रूरत थी तो अल्लाह ने जाहिर की भी है, लेकिन वहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी इस चीज़ की। लेकिन बाद में जैसे जैसे ईमान कमज़ोर होता चला गया, कुफ्र शिर्क उसकी जड़ें मजबूत होती चली गई, तो ज़्यादा ज़रूरत थी इस तरह की चीज़ों को जाहिर करने की। तो जिससे क्या मालूम हुआ कि करामतों का जाहिर होना कोई ज़रूरी नहीं, कि वो जिस पर जिसके हाथों करामत जाहिर हो रही है वो अल्लाह का सबसे बड़ा अफजल तरीन बंदा वही है, उससे कोई दूसरे बेहतर हो सकते हैं, लेकिन इसके हाथों जाहिर होने के कोई ख़ास वजूहत होती हैं, उसके असबाब होते हैं। यहाँ पर पढ़ते हैं करामत औलिया बरहक हैं, यानी हमें इस पर ईमान लाना चाहिए कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों के हाथों को इस तरह की चीज़ जाहिर कर सकता है और करता है, और ये हक और हकीकत है। इनको ज़रा दिखा दें, करामत से मुराद खारक आदत किस चीज़ का ज़ुहूर होना। हाँ, इस लफ्ज़ को समझे हैं, अगर वो सिर्फ ये कह दे कि आदत के खिलाफ बात ख़त्म हो जाती, लेकिन अरबी में खारक आदत लिखा हुआ था, वहाँ वो उठा कर यहाँ पर लिख दिया उन्होंने, खैर जो भी था, तो खारक आदत के मानी आदत के खिलाफ, यानी ऐसा काम जो आदत के मुताबिक ना हो।
और यह इकराम के हाथ हो जिसमें उनका कोई अमल दखल ना हो, जैसा हमने जिक्र किया है अल्लाह ताला के नेक बंदों औलिया को, उसमें कोई अमल दखल नहीं होता, यानी कि जब चाहे करके दिखा दे, और ना ही चैलेंज के तौर पर हो, यानी करामत जो है चैलेंज नहीं होती, मौजज़ा चैलेंज होता है, मौजज़ा चैलेंज होता है, लेकिन करामत जो है वो चैलेंज नहीं होती, बल्कि अल्लाह ताला खुद ब खुद उनके हाथों जारी फरमा दे, चाहे उसका इल्म उन्हें ना हो, यानी उनके बाद का तो उनको इल्म भी नहीं होता। अब असहाबे काफ जो हैं वो गार में अल्लाह ने उनको सुला दिया, 309 साल सोए रहे, उनको पता था कि हम सोए हुए हैं, उनको नहीं पता, ये करामत। तो इसलिए बाद अवकात उनको पता भी नहीं होता कि हमारे साथ क्या है। असहाबे काफ, असहाबे सखरा, वो जिनके वो चट्टान उनके सामने आ गिरी थी, गार में फंस गए थे, जुरैज राहिब, वाक्या सुना होगा आपने भी इसका भी, तो एक बड़ा इबादत गुजार था जुरैज नाम का, हर वक्त अल्लाह की बात करता रहता अपने अपने वो सोमा के अपने हुजरे के अंदर। तो एक दिन उसकी माँ आई, उसको आवाज़ दी उसने, तो जुरैज नमाज पढ़ रहा था, तो जुरैज कहने लगा कि अल्लाह एक तरफ तेरी तू है, तेरी नमाज है, और एक तरफ माँ है, और नमाज भी नफल थी, चाहिए तो ये था कि वो छोड़ कर माँ की बात सुनता, माँ भी दूर से आई थी, तो लेकिन वो नमाज पढ़ता रहा, माँ ने आवाज़ें दी, ना आवाज़ सुनी चलेगा, चली गई। दूसरे दिन फिर आई, तीसरे दिन फिर आई, और जुरैज उसी तरह नमाज में होता, आखिर माँ ने कहीं बद्दुआ कर दी कि अल्लाह ताला तुझे किसी बदकार औरत का मुंह दिखाए, और फिर देखा मुंह उन्होंने, और उस पर उनके साथ अच्छा खासा यानी कि आए लोग उनके उनका वो हुजरा उनका गिरा दिया, उन पर तोहमत लगी जिना की, हुजरा उनका गिरा दिया, वो बदकार औरत उसने बच्चा एक लेकर आई कि ये जुरैज का बच्चा है, उससे पैदा हुआ है। तो जुरैज उस बच्चे को उसके पेट पर हाथ रख के बोलते हैं, कहते हैं कि बोल के बता कि तू किसका बच्चा है, बच्चा भी चंद दिन का है, तो बच्चा बोल के बताता है कि मैं फलां फलां चरवाहे का बच्चा हूँ। तब लोगों को पता चला कि जुरैज जो है बड़ी है, और इसको असल में माँ की बद्दुआ लगी है और कुछ नहीं है। तो ये जुरैज राहब का किस्सा, ये तमाम के तमाम अपने अम्बिया के लिए मौजज़ात हैं। बात क्या कर रहे हैं कि ये करामात जो हैं अम्बिया के मौजज़ात हैं, कि जिसमें उस आदमी उस नेक बंदे के हाथों जो करामत का जाहिर होना असल किस चीज़ की दलील है, उस नबी की सदाकत की दलील है जिसका जिसकी वो पैरवी कर रहा है, जिसकी इत्तबा कर रहा है। यही वजह है कि उम्मत मोहम्मदिया में इसका ज़हूर बहुत ज़्यादा है हुआ, इसलिए कि हमारे नबी के मौजज़ात बहुत ज़्यादा हैं, और अल्लाह ताला का इकराम भी इन पर बहुत रहा। जैसे इर्तदाद के दिनों में यानी जब लोग मुर्तद हुए, बकर सद्दीक से ज़ाहिर हुए, और सारिया के लिए हज़रत उमर फारूक की पुकार, जब कोई मिंबर थे क्या ये क्या है जानते हैं? हाँ जी, हदीस के बारे में उलमा का है कि बाद इसको ज़ईफ़ का है, और बाद इसको हसन तक कहा है कि सारिया एक कमांडर थे मुसलमानों के, जंग लड़ रहे थे काफ़ों के ख़िलाफ़। तो हज़रत उमर फारूक खुतबा देते क्या कहते हैं, मदीना में खुतबा दे रहे हैं, और ये जंग कहाँ लड़ रहा है, कहीं दूर दराज शाम के इलाकों में, तो वहीं से मदीना में खड़े मिंबर पर पुकारते हैं, या सारियतुल जबल, क्या सारिया पहाड़ की तरफ। तो उस वक्त लोग हैरान हुए कि तुमने कहा क्या कहा, तो फरमाते हैं कि मुझे वो सारिया का वो यानी कि मुसलमानों की फ़ौज का सारा मंदिर पेश किया गया था, तो उनको मैंने बताया। तो कहने का मकसद कि ये वो चीज़ थी जो अल्लाह की तरफ से करामत थी, करामत थी हज़रत फारूक के लिए। और इस तरह से उन्होंने बहुत सी चीज़ों का आगे जिक्र किया है, नील को ख़त देने का वाक्य भी यानी कि तकरीबन कोई जिक्र करते हैं, लेकिन देखिए तारीखी रवायात में एक आपको अहम चीज़ बताना चाहता हूँ, एक है अहादीस, जिसका ताल्लुक हलाल व हराम से, अहकाम से, शरी अहकाम से, अकायद से, उन चीज़ों के साथ है। उनमें तो हमें इस बात का यकीन करना चाहिए कि हदीस सही हो, और सही हदीस पर अमल किया जाए, और उन हदीसों की छानबीन करना चाहिए। और दूसरी है तारीखी रवायात, तारीखी किस्से कहानियाँ, तारीखी रवायात में छानबीन करने का आपके पास कोई रास्ता नहीं है, समझे ना? क्यों, किस लिए? क्योंकि अहादीस जो हैं उस पर अल्लाह ने उसकी इस दीन की हिफाजत के लिए, अहादीस का ताल्लुक है दीन के साथ बराह रास्त, दीन के अहकाम के साथ, जिसकी लोगों को ज़रूरत है, तो अल्लाह ने चूंकि इस दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी ली,
तो इसी जिम्मेदारी के पेश नज़र अल्लाह ने ऐसे उलमा खड़े किए कि जिन्होंने हदीसों पर इतनी रिसर्च की कि उन्होंने सही और गलत को हर चीज़ को अलग अलग कर दिया। लेकिन तारीख में ये काम नहीं हुआ। तारीखी रवायात में, तारीखों में, सीरतों में, तो वहाँ पर यह काम नहीं हुआ। वहाँ पर किसने जो कह दिया वो लिख दिया गया और आगे उसकी रिसर्च नहीं हुई कि ये सही है या गलत है। उसकी सनद भी आमतौर पर एक ही होती है, एक ही आदमी ने रवायत की वो चीज़ वो लिख दी गई और बात वहीं पर ख़त्म हो गई। अब उस सनद के अंदर कोई सच्चा आदमी है, कोई झूठा है, कोई दूसरे मामलात है, हमारे पास उसकी तहकीक करने का कोई रास्ता ही नहीं है, समझे ना। इसलिए तारीखी रवायात जो हैं, चाहे वो सीरत से ताल्लुक़ रखती हों या सहाबा इकराम के वाक़ात, जिस तरह अभी यहाँ पर जिक्र किए बहुत सी चीज़ें, तो इनमें जिस तरह वाक़ात आगे हैं और वो उस तरह हम उनको लें, उसमें बाज़ात वो सही असनीद के साथ साबित होते हैं, ठीक है, बाज़ात असनीद ज़ईफ़ भी होती हैं, लेकिन अक़ल के ख़िलाफ़ नहीं होती, क़ुरान सुन्नत के असूल क़वायद के ख़िलाफ़ नहीं होती। तो उसमें हम क्या हैं कि हम उनको कबूल कर सकते हैं, क्योंकि अमूमन क्या है, आपके इल्म के लिए, तारीख लिखने वाले अक्सर वो लोग थे जो शिया थे, लेकिन शिया आज के ज़माने की शिया नहीं भाई, शिया का लफ्ज़ सुनकर परेशान ना हो जाए, वो शिया वो थे जो उस सलफ के ज़माने के शिया थे। सलफ के ज़माने के शिया कौन थे कि जो सिर्फ हज़रत अली को हज़रत उस्मान पर मुकद्दम करते थे, हज़रत अली को हज़रत उस्मान पर और बाद जो है अबू बकर पर भी उनको मुकद्दम करते थे। इस तरह की चंद चीज़ें थी। आज के ये बेईमान शिया जो दीन के बदतरीन दुश्मन हैं, सहाबा के बदतरीन दुश्मन हैं, ये चीज़ें नहीं थी। आपने तारीख की सबसे बड़ी किताब कौन सी जानते हैं, तारीख तबरी के नाम से, इमाम अबू जाफर तबरी जिनकी तफसीर भी है, इनके अंदर तशय्यो था। बल्कि सबसे पहले मुअर्रख मोहम्मद बिन इसहाक जो 150 हिजरी में फौत होते हैं, ये सबसे पहले मुअर्रख हैं जिनसे आगे इब्ने हिशाम वगैरह ने तारीखें लिखी हैं, ये इनके अंदर तशय्यो था, समझे ना। तो शिया होने का माना सिर्फ उनका ये मामला था कि वो हर तरीके की तकदीम करना हज़रत उस्मान पर, इस तरह से, ये नहीं कि वो सहाबा इकराम को गाली गलौज करते थे या दीन के दुश्मन थे, इस तरह की चीज़ नहीं थी उनकी। तो कहने का मकसद इस तरह की चंद चीज़ें हैं। और बाद तारीख के वो भी रावी हैं कि जो हदीसों के अंदर जो हैं वो नाकाबिल कबूल है, हदीस में आएंगे तो वो नाकाबिल कबूल है। फर्ज करो हमने अभी किसका नाम लिया, मोहम्मद बिन इसहाक, मोहम्मद बिन इसहाक बिन यसार, उनको साहिबुल मगाज़ी कहा जाता है कि ये सीरत लिखने वाले हैं। हदीस के अंदर ये हैं, इनके अंदर बड़ा बहुत बड़ा इख्तलाफ है कि काबिल कबूल है या नहीं, और अक्सर उलमा इसको कबूल नहीं करते हदीस में। तो कहने का मकसद ये है कि अक्सर रवायतें तारीख की इस तरह के लोगों की तरफ से आई हैं, तो हम उनकी छानबीन करने का हमारे पास कोई रास्ता नहीं है। इसलिए वो चीज़ें जो कुरान और सुन्नत के कवायद के ख़िलाफ़ ना हों, अपनी तौर पर माकूल हों, तो हम उनको ले सकते हैं। तो यहाँ पर भी मुख्तलिफ चीज़ों का जिक्र हुआ है, ऐसी चीज़ें, तो जैसे दरियाए नील को ख़त लिखा वो बहने लगा, अला हदरमी को घोड़ा जब रूम पर हमला करने के जा रहे थे समुद्र में धंस गया, अबू मुस्लिम खौलानी का आग पर नमाज़ पढ़ना जब अस्वद अनसी ने उनको जलाने की कोशिश की, यानी इस तरह के हज़ारों करामात कि जिनका सिलसिला अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहद सहाबा, अहद ताबईन और उसके बाद आज तक जारी है और इंशाल्लाह क़यामत तक जारी रहेगा। इस मौके पर मालूम होना चाहिए कि ये करामात तमाम के तमाम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ही मौजज़ात हैं, इसलिए कि औलिया इकराम को ये चीज़ें नबी के वसल्लम इत्तबा में ही मिली हैं। लिहाजा आगे गौर से सुनिए, अगर इस तरह की करामत किसी ऐसे शख्स से सादर हों जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी नहीं करते, तो समझ लो कि ये फितना शोबदाबाजी है, वो सिर्फ जो है वो शोबदाबाजी है, वो सिर्फ उसका अपना जादूगरी है, करामत का उससे दूर कभी तो अलग तालक नहीं है। यह औलिया और रहमान नहीं बल्कि औलिया और शैतान है। हाँ जी, अल्लाह के औलिया कौन है, आगे सवाल, अल्लाह के औलिया वो लोग हैं जो अल्लाह पर ईमान लाए और अल्लाह से डरते हैं और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद की दिलो जान से पैरवी करते हैं। अल्लाह ताला क्या मानते हैं, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कौन, अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, अल्लाह के वली कौन है कि जिन पर कोई डर खौफ नहीं, कि जो सच्चे ईमान वाले, आमनू से मुराद जहाँ पर भी आमनू का लफ्ज़ आता है उससे मुराद सिर्फ खाली ईमान का लफ्ज़ नहीं है,
اس سے مراد سچا عقیدہ توحید یہ وہ چیزیں. وکانوا یتقون اور وہ متقی نیک پرہیزگار تھے. تو جن کی یہ صفت ہو یہ اللہ کے ولی ہیں. اللہ کا ڈر خوف تقوی پرہیزگاری صحیح اور خالص سچے عقیدے کے ساتھ یہ ہیں جو اللہ کے ولی ہیں. اور جن کی یہ صفت نہیں وہ اللہ کے نہیں وہ شیطان کے ولی ہیں. اور اسی لیے اللہ نے آگے اگلی آیت میں ہے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور کہ اللہ تعالیٰ ولی ہے ان لوگوں کا جو ایمان والے ہیں ان کو نکالتا ہے اندھیروں سے نور کی طرف. والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت کافروں کے ولی کون ہیں طاغوت شیطان. یخرجونہم جو شیطان ان کو نکالتے ہیں کس سے من النور روشنی سے الی الظلمات اندھیروں کی طرف. تو اس آیت میں پتہ چلا کہ ولی دو طرح کے ہیں کچھ اللہ کے ولی ہیں کچھ شیطان کے ہیں. اور اسی لیے ہم رات بھی بتایا تھا ہم نے کہ ابن تیمیہ کی کتاب الفرقان بین اولیاء الرحمن و اولیاء الشیطان کہ جنہوں نے انہوں نے اللہ کے ولیوں اور شیطان کے ولیوں کا فرق ظاہر کیا ہے. اردو میں اللہ عالم شاید ترجمہ ہونا چاہیے ترجمہ ہونا چاہیے ویسے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول آگے ذکر کرتے ہیں کہ جب تم کسی آدمی کو پانی پر چلتے یا ہوا میں اڑتے دیکھو تو اس کی تصدیق نہ کرو اور نہ اسے دھوکہ کھاؤ جب تک تم یہ معلوم نہ کر لو کہ اس کی زندگی کے معاملات کیسے ہیں. یعنی فرائض و احکام سنتوں پر عمل پیرا ہونے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا آپ کی پیروی کرنے کا اس کا معاملہ کیسا ہے. اگر تو توحید پر ہے سنت پر ہے اور قرآن و سنت پر چل رہا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ہاتھوں پر کس طرح کی چیز ظاہر کر دیتا ہے تو یہ کرامت ہے. اگر اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں تو وہ یہ جادو ہے شیطانی عمل ہے اور شیطان اپنے دوستوں کے ساتھ اس طرح کی چیزیں کرواتے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے لوگوں کو شرک میں ڈالنے کے لیے اس طرح کی چیزیں کرواتے ہیں ان کے ساتھ کہ کسی کو ہوا میں اڑا دیا کسی کو پانی پر چلا دیا اس طرح کے کام. اور بلکہ اس سے مزید آگے بڑھ کر قبروں پر بھی جو کچھ ہوتا ہے کہ جو اس قبر کو ہاتھ لگاتا ہے اس کا قبر والے حضرت صاحب اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں اس کا ہاتھ تھام لیتے ہیں. وہاں پر کیا ہے وہ جن بٹھائے ہوتے ہیں اور جن ہاتھ پکڑ لیتے ہیں. وہ حضرت صاحب کو کیا پتا کہ کون ہے کسی ہاتھ لگایا کسی نے لگایا وہ جن ہوتے ہیں. وہ اسی کو دوسرا گیا کوئی صحیح عقیدے والا اس نے ہاتھ رکھا ہاتھ پا کے پکڑا گیا وہ ساتھ اس نے اپنے اعوذ بکلمات اللہ پڑھنا شروع کر دیا ساتھ جوتا مارنا شروع کر دیا ہاتھ فوراً چھوڑ دیا حضرت صاحب فوراً ڈر بھی گئے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سارے شیطانی کام ہوتے ہیں. اچھا اس کے بعد آخری موضوع اس یعنی کہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول سے کیا مراد ہے لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق لا یضرهم من خالفهم حتی یاتی امر اللہ تبارک و تعالی کہ میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر رہے گا ان کے دشمن ان کا کچھ بگاڑ نہ سکیں گے یہاں تک کہ اللہ کا حکم یعنی قیامت آ جائے. جواب کیا ہے اس جماعت سے مراد 73 فرقوں میں نجات پانے والی جماعت ہے جس کو فرقۃ الناجیہ کا نام دیا گیا ہے کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مستثنا کرا دیا اور فرمایا کہ کلھا فی النار الا واحدہ وہی الجماعہ کہ یہ فرقہ جو ایک جو جماعت ہے. تو آپ سے پوچھا کہ کون ہے من ہم ہم من کان علی ما انا علیہ واصحابی کہ وہ لوگ جو اس رستے پر ہے جس پر میں اور میرے صحابہ ہیں. تو یہ وہ فرقہ ناجیہ ہے جس کا ہر کوئی آج دعوے دار ہے. اچھا اس حدیث پر ذرا غور کیا جائے آپ نے میں کہ میری امت میں ایک گروہ ہمیشہ رہے گا حق پر رہے گا اور غالب رہے گا اور ان کے دشمن ان کے مخالف ان کا کچھ بگاڑ نہ سکیں گے. پہلی بات یہ ہے کہ یہ طائفہ یہ گروہ کیا ایک گروہ کی شکل میں ہوگا ایک جماعت کی شکل میں ہوگا یعنی کسی ایک ہی جگہ پر ان کی کوئی جماعت ہوگی ان کی کوئی پارٹی ہوگی کوئی لوگ ہوں گے جو ایک دوسرے کے ساتھ وہاں پر مل کر رہتے ہوں گے یا کہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو حق پر ہوں گے چاہے وہ دنیا کے مشرق و مغرب میں پھیلے ہوں. ہاں جی جو صحیح ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو حق پر ہوں گے چاہے وہ ایک آدمی مشرق میں ہے دوسرا مغرب میں ہے تیسرا کسی افریقہ میں ہے چوتھا یورپ میں ہے کوئی پانچواں کسی اور دنیا کے کسی دور دراز ملک میں ہے سمجھے نا لیکن حق پر ہوں
और हक में एक दूसरे के साथ मिलकर चलते हो, हक पर ला के दीन के साथ दीन की दावत देते हो। तो जमात से मुराद ज़रूरी नहीं कि वो सारे एक ही जगह पर इकट्ठे हों, और ये भी ज़रूरी नहीं कि बहुत ज़्यादा लोग हों। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद क्या फरमाते हैं कि एक आदमी भी जमात है जब वो हक पर होता है। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में क्या फरमाया, इन्ना इब्राहिम कान उम्मतन, कि बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम क्या थे, उम्मत थे। उम्मत के यहाँ पर कई माने किया गया है, इमाम की गया है, लेकिन उम्मत थे। बताते खुद एक इब्राहिम उम्मत, किस लिए उम्मत है कि वो अकेले ही उस वक्त अल्लाह के सच्चे दीन पर थे, हक पर थे। तो जो आदमी हक पर है, अल्लाह के सच्चे दीन पर है, वो उम्मत है, वो हक पर, वो चाहे अकेला भी क्यों ना हो, वो चाहे अकेला भी क्यों ना हो। तो इसलिए बात कर रहे थे कि पहली बात तो जमात होने का माना इसके अंदर ताइफा का माना जो है, ज़रूरी नहीं कि वो एक ही जगह पर हों, मुमकिन मुख्तलिफ जगह पर हों, लेकिन हक पर कायम हों और हक में एक दूसरे के साथ उनका तआवुन हो, हक में एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रहे हों, दीन की दावत का फैलाने का। हाँ, अगर उनका रबता होता है तब भी, नहीं भी रबता होता तब भी वो हक के मनहज पर चल कर ये काम कर रहे हों। तो ये ताइफा का माना। दूसरा माना कि ज़ाहिरीन, वो गालिब रहेंगे, गालिब रहेंगे। गलबे का माना क्या, कि उनकी हुकूमतें होंगी, उनकी कुर्सियां होंगी, जरूरी नहीं। हाँ जी, हमने सूरह सफ में जो पढ़ाया था, हाँ जी, अल्लाह ताला ने वहाँ पर फरमाया ना कि वो जो अल्लाह ताला इनके जिहाद का जिक्र किया, अल्लाह ने ईमान का जिक्र किया, और क्या फरमाया कि इनके लिए क्या है, जन्नतें हैं और हमेशा के हमेशा नहीं, वह जन्नतें हैं और उनका घर है, और क्या फरमाया, अल्लाह की बख्शिश है, ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, कि यही असल कामयाबी है। वअख़रा तुहिब्बूनहा, हाँ, एक दूसरी चीज़ के जिसको तुम चाहते हो वो क्या है, दुनिया की फतह नुसरत। इसलिए गलबे का माना ज़रूरी नहीं कि हुकूमतें हों, सल्तनतें हों, कुर्सियाँ। गलबे का माना कि अल्लाह के दीन पर कायम हों, दुनिया की ताकतें, दुनिया के ताग़ूत उनको अल्लाह के दीन से फेर ना सकें, हटा ना सकें। जितने भी फितने क्यों ना खड़े हो जाएं, जितने भी दुनिया के काफिरों बेईमानों की ताग़ूतों की कुव्वतें क्यों ना उनके मुकाबले में हों, वो अल्लाह के दीन से कोई चीज़ उनको फेर ना सके। चाहे उनके पास कुछ भी ना हो, कोई हुकूमत ना हो, कोई सल्तनत हो, बल्कि मुमकिन है कि वो दुनिया वालों की निगाहों में जलील ख़ार होते हों, जेलों में पड़े हों, समझे ना, फांसियों पर लटके हों, दुनिया वालों की निगाहों में चाहे इस तरह से हों, लेकिन अल्लाह के सच्चे दीन पर कायम रहकर वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हों और इसी हालत में अल्लाह को जा मिलते हों, ये उनका गलबा है। तो गलबे का माना ये है। इसलिए बावकात धोखा होता है, अभी अल्लाह ये कहाँ पर ग्रो भी, आपका तो फरमान है कि क्यामत तक ऐसी जमात रहेगी, ना तो हमें कोई ऐसी जमात नज़र आती है और ना ही कोई ऐसी हुकूमत नज़र आती है। तो इसलिए वो हमारे गलत मफहूमों की वजह से है। तो इन मफहूमों का हम सही करें कि उनके गलबे का माना कि अल्लाह के दीन पर कायम रहना, कि उनके इसी अफमान है कि उनके उनके अल्लाह यदुरहमन खालफ हों, उनकी मुखालफत करने वाले उनका कुछ बिगाड़ ना सकेंगे, ना उनको अकीदे से हटा सकेंगे, उनके उनके मन से फेर सकेंगे। और ये असल कामयाबी ये है, असल गलबा ये है। और दूसरे उसके मुकाबले में अगर दुनिया के मफादात की खातर भी तुमको हुकूमत देंगे, ये काम कर लो, ये बात मान लो, हाँ ये चीज़ छोड़ दो, ये गलबा नहीं बल्कि ये शिकस्त है। ये शिकस्त असल में जो हमारे बाद लोग बड़े दानिशवर लोग करते हैं कि इन इस तरह के दाम में फंस कर, इस तरह की चीज़ों में लालच में आकर अपने अकीदा मनहज को भी छोड़ देते हैं। असल शिकस्त यहाँ पर है। इसी उनके गलबे का माना यह है कि अपने दीन पर कायम रहेंगे, दुनिया की कोई ताकत उनको दीन से फेर ना सकेगी, अपने अकीदे से हटा ना सकेगी। और तीसरी चीज़, हत्ता अतिया अम्रुल्लाह, कि अल्लाह ताला के जब तक हुक्म ना, अच्छा ये भी, ला यदुर्रुहुम मन खालफहुम, उनका कोई उनके मुखालफ उनका नुकसान ना कर पाएगा। नुकसान का माना दीन का नुकसान, हाँ कत्ल करने को कत्ल होंगे, शहादतें पाएंगे, जेलों में जाएंगे, सारा कुछ होगा, लेकिन अपने अकीदा मनहज से उनको को फेर ना सकेगा। ये माना उनको नुकसान ना कर सकेगा। हत्ता आतिया अमरुल्लाह, यहाँ तक कि क़यामत आ जाए। इसका माना क्या है, इस हदीस हमें एक बहुत अजीम चीज़ मिलती है, वो क्या मिलती है कि अल्लाह का सच्चा दीन और हक परस्त लोग क़यामत तक बाकी और जारी और सारी है। और ये इस दीन की खसूसियत है बाकी दीनों से। बाकी दीनों में क्या था, मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के कुछ अरसे के बाद ही दीन बिगड़ गया,
خراب ہو گیا، کچھ سچا دین باقی نہ رہا. عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا گیا، کچھ عرصے کے بعد ہی سارا کا سارا دین بگڑ گیا. لیکن یہ دین قیامت تک سچا اور برحق دین قائم رہے گا، اسی صورت میں رہے گا جس طرح اللہ نے اس کو نازل کیا ہے، اور دین بھی رہے گا اور اس پر چلنے والے بھی رہیں گے، اس پر چلنے والے بھی رہیں گے. اس کا معنی کیا ہے؟ تو اگر کوئی یہ کہے بھی ہاں آج پتہ نہیں حق کہاں پر ہے، حق ملتا ہی نہیں ہے، اس گمراہی کے دور میں کون حق پر ہوگا، یہ چیزیں غلط ہیں. اس طرح کی احادیث اس بات کی کھلی دلیلیں ہیں کہ قیامت تک اللہ کا سچا دین باقی رہے گا. صرف ضرورت ہے اس حق کو تلاش کرنے کی اور ان حق پر چلنے والوں کو ڈھونڈنے کی. ان کی صفتیں موجود ہیں، کون کیا ہے؟ ما انا علیہ و اصحابی، کہ جس پر جو اللہ کے نبی اور آپ کے صحابہ کا منہج تھا، جو اس پر چل رہے ہیں، عقیدے کے لحاظ سے، اپنے احکام کے لحاظ سے، نماز کا، روزے کا، عبادت کا طریقہ ان کا کیا ہے، سمجھے نا، اپنے معاملات کے اندر، اپنے اخلاق و کردار، ہر چیز میں وہ چیز جو اللہ کے نبی اور آپ کے صحابہ کی تھی، اس منہج پر چل رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جو قیامت تک باقی اور جاری اور ساری ہیں، اور ضرورت ہے اس طرح کے لوگوں کو تلاش کرنے کی اور ان کے ساتھ ملنے کی. یعنی آپ کا اس حدیث بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اس میں بشارت، خوشخبری بھی ہے اس دین کے باقی رہنے کی، حق کے جاری ساری رہنے کی، اور حق پرست جماعت کے باقی رہنے کی، اور دوسری ایک تعلیم بھی ہے. تعلیم کس چیز کی ہے؟ تعلیم اس بات کی ہے کہ ہمیں اس حق کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے. جب حق موجود ہے تو پھر اس کو تلاش کریں، اور حق پر چلنے والے جب موجود ہیں تو ان کو دیکھیں کہ کون ہے، کہ تاکہ ان کے ساتھ ملیں اور مل کر اللہ کے دین کے لیے ایک دوسرے کے معاون ہو. تو یہ تھا ہمارے عقیدے کے حوالے سے. اب ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس پر ذرا انشاءاللہ محنت کریے، تاکہ صرف پڑھنے کی حد تک نہیں بلکہ اس کو خود بھی اچھی طرح سیکھے، جانے، معلوم کرے، اور صرف امتحان کے لیے نہیں. یہ چیزیں ہم پہلے بھی ذکر کرتے ہیں کہ ہمارا یہ کورس جو ہے اسکول وغیرہ کالجوں کی کلاسوں سے ذرا تھوڑا ہٹ کے ہے. وہاں پر کلاس ختم ہوئی کتابیں بیچ دیتے ہیں، تو یہ کتابیں بیچنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کتابوں کو گھر میں جا کر اور زیادہ پڑھنے کی ضرورت ہے. جو چیزیں نہیں بھی سمجھ آئیں ان کو سمجھنے کی، جو یاد نہیں ہوں ان کو یاد کرنے کی، کیونکہ یہ وہ منہج، یہ وہ چیز، یہ وہ کورس ہے جو آپ کو جنت لے جانے والا ہے. ہاں، اسکولوں کالجوں کا کورس تھا آپ کو کسی جاب تک پہنچانے والا، آج جاب مل گیا، اب اپنی کتابیں بیچ دیں، سارا کچھ بیچ دیں، کوئی مشکل نہیں، سمجھے نا. لیکن یہ کورس جنت پہنچانے والا، جنت پہنچے کہ پھر کتابیں آپ بیچتے، مشکل نہیں، وہاں پر جا کر جو آپ نے کرنا کر لیں. اس لیے ضرورت ہے اس کو مزید سمجھنے کی، مزید اس پر یعنی اپنے آپ کو چلانے کی، اور جو چیزیں یاد نہیں ہیں اس کو یاد کرنے کی. اس لیے یہ وہ اس کورس کی یہ خصوصیت ہے. تو اس کو انشاءاللہ مزید آپ اس پر کوشش کریے، محنت کریے. میری کوشش ہے انشاءاللہ آپ کو